Yeah, so good evening all of you, and today I'm very happy to be here and also very nervous because I'm here with Atul Pethe, who is my director and also happens to be my father. And every time I have so many times avoided to be with him on stage and on screen because because of the fear of people. People are constantly, your father is a director, everything is so easy for you. So just to avoid that and to keep my individuality intact and also to, for the slightest threat of the Marathi experimental theatre nepotism, to just avoid that, I have never been with him on stage. But yeah, today I'm very happy and privileged to be with him. So I'll be very happy to take you all on his journey. So as Yugandhar said, I'll just introduce him. I don't know how many of you have seen his work, but have you? Yeah? What have you seen? Like, which play have you seen? Satyashodhak, okay. Samaj Swasthya. Okay, so this play called Samaj Swasthya is running in theatres, and also two of his readings are also they are running in theatres. So if you get a chance, please watch them. So Atul Pethe grew up in Pune and had no formal training in theatre. He has worked with Theatre Academy, which was like a famous theatre company in Pune, and he has worked in Ghashiram Kotwal along with Jabbar Patel and Satish Alekar. Then he started writing and directing and started parallelly working in Nashik and Mumbai. He had his theatre group in Nashik and he directed Samuel Beckett's Waiting for Godot there, and also did several plays in Nashik. He actually never had a proper theatre group in either Pune or Mumbai. He kept working with different writers. He did a lot of work with Makran Sathe, a renowned Marathi writer. He did some documentaries, but one of them is called Kachra Kondi, which was a famous documentary based on the lives of Pune Municipal Corporation's sewage workers. But his primary love for theatre, and that too experimental theatre, has remained intact. And in this today's times of publicity, money, fame, he is relentlessly working, passionately doing theatre with absolutely no gains of fame, money, and sometimes also little acknowledgement or no acknowledgement at all. So he's not only experimenting in different genres and subjects, but also with people, spaces and places. So we together did a play called Satyashodhak, which was with the workers of Pune Municipal Corporation. So they were the sewage workers and they hadn't even seen a play in their life. So leave apart working in a play. So that was a great experiment, a different experiment, of which we did about 100 shows in a span of 1 year. So he's a rare person who does experimental theatre but also does a lot of shows. It's not like he does a run in Prithvi for 7 days or 2 days in NCP and the play shut down. It's not like that. He keeps doing his plays all over Maharashtra, and almost all his plays have done at least 175, 50 shows. So that's a great thing. He also went to Jalna and worked with the farmers and did a play called Dalpat Singh Yeti Gava. He went to Neenasam and did Kannada version of Satyashodhak. He also went to Kankavli, which is in Kokan, and did a play with them. So he's not only working in Pune and Mumbai, but all over Maharashtra. So he actually is a traveling theatre person. So yeah, this is the glimpses of his work. And as I proceed with the questions, I think you'll get to know about him more in detail. So yeah, let's begin the journey with him. You want to say anything before I start? Okay. Okay. And Marathi is our primary language, so we'll both struggle to talk in English? Hindi and English Hindi both. English, yeah. Okay. Jaise ki Parna keh rahi thi ki naam aur shohrat aur paisa, inke main khilaf to bilkul nahi hoon, lekin kabhi milta nahi. Aur Parna jaise ladki ho, jo cinema mein aksar kaam kar bhi karti hai aur paisa bhi lati hai, aur meri biwi jo naukri karti thi, to iski wajah se to experimental theater mein kar sakta tha. Anyway, before I start, thank you for inviting me for this beautiful conversation. And this is my first interview in Mumbai.
in the last 35 years. So thank you, Zehan. Thank you, your group. And जिनके नाम से ये रेखा सबनिस मेमोरियल है, रेखा सबनिस तो मेरी बहुत ही करीब दोस्त थी, तो आज की जो मुलाकात मेरी होगी वो मैं उनको अभी पहले से ही समर्पित कर देता हूँ, क्योंकि उनकी याद मुझे बहुत आती है और बहुत ही अच्छी एक्ट्रेस थी और इससे बेहतर वो अच्छे आदमी थी, बहुत ही उम्दा व्यक्तिमत्व था. थैंक यू. So we'll have about an hour of questions, me asking questions, and then it's open for all of you for like 15-20 minutes because some of you have to go for a show. Yeah, so you grew up in Pune and you had no formal training for theatre. So how and when did you realize that theatre is your medium of expression? पुराना के साथ ये बात करना और उनकी तरफ देखना भी मुझे मुश्किल हो रहा है, क्योंकि इट्स बिल्कुल एक नया अनुभव है. इट्स लाइक यू नो डूइंग अ न्यू प्ले, बिकॉज आई एम वेरी क्यूरियस कि अपनी लड़की को इस तरह से बात करना इज एक्सट्रीमली डिफिकल्ट. सो आई एम ट्राइंग टू अवॉइड वॉचिंग हर बिकॉज शी नोज सो मेनी थिंग्स. यार घर में अपने बाप कैसे रहता है और क्या करता है उसको पूरा पता है. But I'm trying to be as distant as possible. और विश्वास रखिए कि इसके बारे में, इस इंटरव्यू के बारे में मुझे बिल्कुल पता नहीं है, ना कि एक सवाल भी मुझे मालूम है. वो कुछ भी पूछ सकती है, आप भी कुछ पूछ सकते हैं. तो थैंक यू पर्ण, एंड ये मेरे लिए तो बहुत ही एक अच्छा सुनहरा मौका है. क्या होगा अच्छा इससे बेहतर. एनी वे, सो अनुभव पहला, एक तो मेरे घर में ही मेरे जो माँ के पिताजी थे, एक्चुअली जिस हम दिस साहित्य संघ, ही वॉज द फाउंडर मेंबर ऑफ साहित्य संघ, एंड यहाँ से बिल्कुल इफ यू जस्ट टर्न ऑन द राइट साइड मेरे उनके नाम से चौक है, अनंत हरि गद्रे चौक. सो ही वॉज वेरी फेमस, ही वॉज इन द थिएटर, ही एक्चुअली कॉइंड द वर्ड हाउसफुल. He was with the Sohrab Madhi and with the Prake Atre and the Dions of at that time theatre people. He was very activist at that time. He was with Dr. Babasaheb Ambedkar and Gadge Maharaj, and he started so many social, very reformist in a way. He was with Radho Karve and all these things. Anyway, so हमारे घर में बिल्कुल एक इस तरह की नाटक की परंपरा है, ये कहने का मतलब है. जब मैं छोटा था तो नाटक बहुत देखा करता था. ये साहित्य संघ की और बहुत सारे नाटक मैंने देखे हुए, माँ लेके जाती थी. तो नाटक देखने से कुछ एक मैजिक पहला महसूस ये होता था कि अरे बाप रे, यहाँ से देखना अंधेरे से, और बीच में जब नाटक ख़त्म हो जाता था तो हम पीछे स्टेज के ऊपर जाके मुझे माँ मिलाती थी, और वहाँ के जो काशीनाथ घाणेकर एंड ऑल दीज, वेरी इंपॉर्टेंट ट्रेडिशन इज ऑलवेज इंपॉर्टेंट, अनलेस एंड यू नो द ट्रेडिशन यू कैन ब्रेक इट. लैंग्वेज की लोग बोलते हैं ना कि कुछ नया करना चाहिए, तो नया परंपरा से ही हम, यदि यू नो द परंपरा देन यू कैन ओनली ब्रेक इट. एनी वे, सो बट आई यूज टू गो टू सी दिस प्लेस एंड आई वॉज वेरी फेमिलियर विथ these kind of plays, and it was a completely great magic to watch Dr. Lagu and other people, Nana Shirgopikar and all these things. And that time the theater was the only medium because no TV, nothing, and so people used to go, the middle class basically used to go to Marathi theater, and Marathi theater at that time, I was just talking of the 65 onward, 65 to 75. So and Pune was very small, so you can easily go to, there was no traffic jams and all like that, and Balgandhar was beautiful there, and people used to come there and watch Pula Deshpande and all these things. So बहुत सारे लोगों की जो impressions है वो मेरे मन पे तो थी ही. जहाँ पे मैं रहता था पूना में, तो पूना जैसे कि कल बहुत सारे लोगों ने महानिर्वाण देखा है, तो सतीश आलेकर was just staying across our उस time वाड़ा, छोटा जो घर था हमारा बिल्कुल सामने ही. तो पूरा जो माहौल है पूना का, छोटी गलियां होना और वहाँ पे बहुत सारे परफॉर्मिंग, लाइक ए कीर्तन कहीं पे चालू है, देर आर टेम्पल्स एंड सो मेनी थिंग्स आर गोइंग ऑन आसपास, बहुत वसंत व्याख्यानमाला है, तो जहाँ पे आपको अच्छे अच्छे लोग उनके स्पीचेस आपके आपको सुनाई देती है, नाटक दिखाई देते हैं, फिल्म्स भी प्रभात की एक फेस्टिवल जरूरत है. एनी वे, सो द माहौल वॉज लाइक दैट. एंड अगेन रीडिंग was the one of the best source to understand so many things.
एनीवे बट दसवीं तक कक्षा तक मुझे ऐसा लग रहा था कि एक मिडिल क्लास में जन्मा हुआ मैं देर वॉज नो कनेक्शन विथ अ लिटिल कनेक्शन कुछ ना कुछ तो नया लगता ही है और एक फाइटिंग मन में आ रही थी कि ये जो चल रहा है ये जो भाषा है इर्द गिर्द की वो मुझे नहीं कहनी है मुझे कुछ अलग कहना है मुझे कुछ अलग सुनाई दे रहा है क्या सुनाई दे रहा था उस वक्त मुझे मालूम नहीं था लेकिन आई वॉज वेरी अलोन वेरी इंट्रोवर्ट used to write poems and you as were usual. Bad in studies also absolutely not bad in studies but I was not interested in studies not at all in bad in studies but mujhe ye pata nahi chal raha tha ki ye maths kya hai aur jaise ki मैं तो बी कॉम करने जब गया तो मुझे पता नहीं चल रहा था कि एक आदमी दूसरे आदमी को 2 लाख क्यों दे रहा है भैया स्टैटिस्टिक्स में तो अकाउंट्स बिल्कुल मुझे ये पता नहीं चल रहा था और लेकिन दिमाग में कुछ ना कुछ तो एक अपनी एक खोज निरंतर चलती रहती थी आई वॉज वेरी मच इंट्रोवर्ट मन में बिल्कुल सुसाइड के भी और आत्महत्या के भी विचार आते थे और बिल्कुल अलग था दसवीं कक्षा के बाद जब मैंने एसएससी की जो एग्जामिनेशन दे दी तो हमारे एक जो दोस्त थे उन्होंने मुझे लेके गए और एक थिएटर कंपनी का थिएटर एकेडमी का ग्रुप छोटा ग्रुप जो शिशु रंजन है वो चिल्ड्रंस थिएटर करता था लेकिन उनका एक वर्कशॉप उस वक्त इन द मंथ ऑफ मे ही टुक मी देयर और मुझे एक एक नया अनुभव आया कि यार ये तो अच्छा है क्योंकि हमारी आइडेंटिटी सी मुझे अभी रियलाइज हो रहा है एट द एज ऑफ 53 अनलेस एंड अंटिल आपको इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स नहीं होगा ना तो आप थिएटर में नहीं अच्छा काम कर सकते देर इज नो सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स इन थिएटर क्योंकि एक खोज अपनी निरंतर जारी रहती है कि मैं कौन हूँ मेरा जिंदगी का मकसद क्या है और कुछ भी नहीं आता सी 90% यू गेट 90% देन यू विल गो टू साइंस 80% यू विल गो टू बीकॉम 60-70% बीए एंड 30-35 people parents used to come to me and they say oh 35% yaar zara isko natak mein laga ke kyunki natak wala ko kuch nahi lagta so mujhe aisa laga ki this is my space where I can explore myself aur jo 15-20 saal mein maine jo ek mehsoos kiya tha ek anubhav kiya tha to mujhe laga ki okay this is the space, this is somewhere void which I was looking for एंड ये मैच हो गया और मुझे ऐसा लगा कि मैं भी नाटक लिख सकता हूँ और जो नाटक देखे थे जो सुने थे तो अंदर कुछ था जैसे कि हम मराठी में एक कहावत है कि आड़ा पोहरे आतील इसका मतलब है कि जो इफ द वाटर इज इन द वेल द यू विल ऑटोमेटिकली टेक द बास्केट इजीली सो देर वॉज वाटर इन माई वेल एंड जस्ट अंडरस्टैंडिंग द टेक्निक At the same time, at the age of 15, sorry, I'm taking little time, I have seen Jabbar Patel's Ghashiram Kotwal and I was totally, and Mahanirwan at that age, and Begum Barve, I'm totally zapped, totally influenced by that. Oh my God, what kind of theater I'm watching? It's a completely new, it's a different from the earlier one I have seen. And this is the theater somewhere, because there was nothing on the stage, but there was something else on the stage, which was not in the earlier place. The stage was full of the sets and all the props and like that, but there was no drama, there was no emotions, and here the language which I was in search of that I can immediately identify with Mahanirvan and Ghashiram Kotwal. Oh my God! And the political, see, this is my today's world political statement, but somewhere it touched me, and I said, okay, I can identify with this group, and automatically I started going. And watching such kind of plays and मुझे ज़िंदगी का अपने लिए जीने का एक मकसद उस वक्त मिल गया एंड इट्स स्टार्टेड देन आई स्टार्टेड राइटिंग अ प्लेज एंड आई हैव रिटन वन एक्ट प्ले एंड इन एज यूजुअल इट मस्ट हैव हैपन्ड इन योर लाइफ ऑल्सो देर वॉज अ प्ले कॉम्पिटिशन कॉल्ड पुरुषोत्तम करंडक वेर आई गॉट एंट्री एंड आई हैव रिटन वन प्ले चेस It's a one-act play, and I got suddenly I got first prize for writing, direction, and acting, and I got Keshwarao Date award, and I was amused. कि okay, मैं मुझे कुछ आता है, क्योंकि कुछ भी नहीं आने वाला जो लड़का होता है, उसको यही मेरी एक identity शायद वो lights, वो makeup, वो theatre. I still remember that day कि जहाँ पे ज़िंदगी का कुछ एक सुनहरा एक मौका था कि
भाई हम भी जी सकते हैं दैट दैट स्टार्टेड ओके सो आफ्टर यू वर्कड विद थिएटर एकेडमी फॉर फ्यू इयर्स एंड देन यू डिसाइडेड टू गेट आउट ऑफ द ग्रुप फॉर व्हाट रीजन आई मीन यू वांटेड टू डू योर वर्क और यू फेल्ट स्टक इन दैट ग्रुप बिकॉज यू नेवर एक्चुअली स्टार्टेड योर ओन ग्रुप व्हिच मोस्ट ऑफ द डायरेक्टर्स डू दे एक्चुअली फॉर्म अ ग्रुप विद देयर बंच ऑफ पीपल बट यू ऑलवेज चोज टू वर्क विद डिफरेंट राइटर्स डिफरेंट ग्रुप ऑफ पीपल सो व्हाई डिड यू गेट आउट ऑफ थिएटर एकेडमी एंड व्हाई डिड यू started working in like with different big questions writers. and big leap क्योंकि मुझे एक ऐसा लग रहा था कि जो घासीराम क्योंकि मैं तो NSD का ना कि किसी स्कूल का फॉर्मल मैंने ट्रेनिंग नहीं लिया हो लेकिन बहुत सारे लोगों के साथ जैसे कि तेंदुलकर साहब हो एलकुंसर साहब हो या मोहन आगाशे की मैनेजमेंट देखते देखते क्योंकि आई वॉज इन घासीराम कोतवाल ओरिजिनल प्ले एंड आई डिड मोर देन 80 शोज एंड आई वेंट विद देम टू हंगेरी यूगोस्लाविया रशिया ईस्ट जर्मनी इन वेस्ट जर्मनी आई डिड 35 शोज अब्रॉड एंड आई लर्न अ लॉट इन थिएटर अकेडमी एंड एट दैट टाइम आई वॉज सिलेक्टेड फॉर अ राइटिंग वर्कशॉप इट वॉज अ फोर्ड फाउंडेशन वर्कशॉप ऑन विच द तेंदुलकर वॉज देयर एंड आई वॉज सपोज टू यूज वन फुल लेंथ प्ले And that workshop, for the 3 years, it was a program, the writing workshop, and in which you can, Ajit Dalvi and Prashant Dalvi and everyone, today's very, my contemporary, all these playwrights who are still working and they have contributed, like Jayant Pawar and all these people, were there in that workshop. And that was the eye-opening workshop. इट्स नॉट ओनली यू नो पहले कुछ साल ऐसा होता है कि जो मन में आए वो लिखो और जो हम कर रहे हैं उसके बारे में है हमारी एक आदत रहती है कि दूसरे का मत सुनो एक एरोगेंसी रहती है और वो बिल्कुल महत्वपूर्ण भी है लेकिन वो 3 साल में मुझे ये पता चला कि भैया नाटक इस तरह से देखा जा सकता है ये वो जैसे एक मेटाफर है ना एक एलिफेंट है और 7 देर आर ब्लाइंड पीपल एंड एवरी वन यू नो ट्राई टू अंडरस्टैंड वॉट इज the what is elephant and everybody tries to describe जिसके हाथ में पूंछ लगती है तो वो बोलता है कि यार हाथी इसका मतलब ये पूंछ नहीं है ये एक झाड़ू जैसा है जिसके हाथ में पैर लगते हैं उसको वो लगता है कि वो पाइप जैसा है anyway the essence of that metaphor is you don't understand the life in totality so you understand only one part of life and that is a realization so ये realization मुझे वो 3 साल में हो गए इसी वक्त नसीरुद्दीन शाह साहब ने एक वर्कशॉप पूना में ले लिया था वो एक्ट्रेस वर्कशॉप था उन्होंने मुझे देखा था पड़गम में पड़गम जो अनदर प्ले बाय जबर पटेल एंड अगेन इट वाज अ ग्रेट एक्सपीरियंस नाटक करते करते जो एक्सपीरियंस आता है जो सीखता है दो तरह के शिक्षण होता है एक शिक्षण होता है और एक प्रशिक्षण होता है शिक्षण जो होता है वो अपने जिंदगी से आता है इट्स ए समझ में आता है जो एक पहले जो मैं एनवायरमेंट कह रहा था उस एनवायरमेंट से आता है लेकिन प्रशिक्षण जो आता है वो टेक्निक वो वहां पे हम प्रशिक्षित प्रशिक्षण में वो शिक्षण का एक माहौल खड़ा करने की कोशिश करते हैं जैसे कि ये एक आज का कन्वर्सेशन होगा तो मुझे ऐसा लगता है कि उस दो तरह के जो शिक्षण और प्रशिक्षण थे वो उन सालों में मुझे बहुत सुनाई दिए तेंदुलकर साहब को हमने सुना और ये उनकी बड़प्पन है कि मेरे जो नाटक थे वो खुद पढ़ते थे और हमारे साथ बात करते थे तो टू डायलॉग कॉन्वर्सेशन विथ और डायलॉग विथ विजय तेंदुलकर वॉज समथिंग लाइक दैट एंड इट वॉज अ ग्रेट एक्सपीरियंस एनीवे लेकिन वो 3 साल में जब पड़गम के बाद नसीरुद्दीन शाह की एक जो वर्कशॉप हुई और वो 10 दिन की वर्कशॉप थी और उस वो चाहते थे कि वेटिंग फॉर गोडो पूना में मराठी में वो करे और इसका ट्रांसलेशन माधुरी पुरंदरे ने डायरेक्ट फ्रॉम द फ्रेंच टू मराठी में किया था और मुझे इतना 10 दिन में एक्टिंग के बारे में समझ में आया जो उन्होंने लिया था कंप्लीटली फैंटास्टिक रिवीलिंग एक्सपीरियंस इट वाज अ लिबरेटिंग कि हाँ यार ये मैं कभी नहीं सोचा ही नहीं था क्योंकि स्टैनिस्लावस की ग्रोटोस्कोस की या किसी ने हमने तो पढ़ा नहीं था लेकिन नसीर साहब के उस वर्कशॉप के बाद मुझे ऐसा लग गया कि जो थिएटर एकेडमी नाम की जो संस्था थी देखिए एक संस्था में आप मैं तो ओरिजिनल फाउंडर मेंबर नहीं था थिएटर एकेडमी के बाद में गया हूं और आई रिप्रेजेंट अनदर विच इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर द नेक्स्ट ऑल कन्वर्सेशन आई रिप्रेजेंट पोस्ट 90 जनरेशन जो मैं आप बात मैंने अभी तक बात जो की वो प्री 90 की है इट्स वेरी इंपॉर्टेंट एक होमोजेनियस सोसाइटी थी लेकिन पोस्ट 90 इट्स वेरी इंपॉर्टेंट
ग्लोबलाइजेशन आया वगैरह वगैरह वगैरह, यू नो ऑल दैट. प्राइवेटाइजेशन आया एंड टीवी एंड चैनल्स एंड मोबाइल, कर लो दुनिया मुट्ठी में वगैरह वगैरह वगैरह. सो अगेन देर वॉज अ फ्रेगमेंटेशन ऑफ द सोसाइटी एज वेल एज सो मेनी प्रॉब्लम. द थिएटर बिफोर 90 वॉज कंप्लीटली डिफरेंट. They have their own problems, they have their own complexities, no doubt about that. But after the 90, post 90, the total, because you, हम हमारे काल से बिल्कुल जुड़े हुए रहे थे. नाटक मैं अकेला नहीं करता, मेरा काल ही करता है. मेरा जो पीरियड में मैं जन्मा हुआ और जो जिस पीरियड में मैं काम करता हूँ, वो पीरियड इन्फ्लुएंस करता है. उस पीरियड की जो पॉलिटिक्स है, साइकोलॉजिकल कंडीशंस है एंड सोशल कंडीशंस जो है, वो बिल्कुल हमारे ऊपर एक असर करती है. इसके बाद मुझे ऐसा लगा कि यार ये थिएटर एकेडमी नाम का जो संस्था है वो मुझे छोड़ना चाहिए, क्योंकि मैं स्टैग्नेंट होते जा रहा. और मुझे ऐसा लगा कि जो मेरे घर के बारे में मुझे लग रहा था, वो वही इंस्टीट्यूट के बारे में भी लगता है. और डॉक्टर लागू साहब का एक मैंने कुछ पढ़ा था कि किसी भी संस्था 5 साल ही चलनी चाहिए, 5 साल के बाद वो संस्था का संस्थान बन जाता है. तो ये मेरे मैंने बिल्कुल दिमाग में, और लोग जैसे हाँ 5 साल के बाद कुछ नहीं, वो संस्थान बन जाता है. तो ये दिमाग में लेके आई लेफ्ट पुणे इन सर्च ऑफ अगेन कि मैं कौन हूं, मेरा क्या है. आई एम अ पार्ट ऑफ घाशीराम कोतवाल, दैट डजंट मीन दैट आई एम अ पार्ट ऑफ थिएटर एकेडमी एंड आई हैव डन दैट created that great history. So in search of myself, self, I left Pune. मेरे ऊपर बहुत सारे influences है भैया. एक महानुभव पंथ नाम का पंथ है जिसमें लिखा है कि किसी भी एक गांव में ज्यादा मत रहो, चलते जाइए, आगे चलते जाइए, क्योंकि किसी भी एक गांव में रहकर आपके जो लोग हैं आपके पास, वही एक पॉलिटिक्स बन जाता है. क्योंकि आई नो स्टार्टेड रामू एंड अदर पीपल एंड अदर पीपल एंड अदर पीपल एंड दैट स्टार्ट द पॉलिटिक्स, होल पॉलिटिक्स ऑफ नोइंग ईच अदर. एंड इफ यू आर टू ब्रेक इट एंड यू वॉन्ट टू एक्सपेरिमेंट, जस्ट जम्प इन टू द डार्क इमिजिएटली. एंड नौकरी की भी इच्छा थी, उस वक्त मेरी शादी भी हुई थी. जिंदगी में मैं पहली जो मेरी सोच और थी वो शादी करना था. क्योंकि मुझे ये पता था कि अनलेस एंड अंटिल एक अच्छी लड़की नहीं मिलती जो मुझे समझ ले सकती है, मेरी नैया पार नहीं हो जाएगी. और फॉर्चुनेटली कोइंसिडेंटली आई गॉट रोहिणी. एंड आफ्टर द मैरिज एंड आफ्टर पर्णव्स बर्थ आई वेंट टू नासिक, जहाँ पे मैंने शिक्षा मेरी पूरी नहीं की थी, लेकिन फॉर्चुनेटली कोइंसिडेंटली आई गॉट वन स्मॉल जॉब देयर इन ओपन यूनिवर्सिटी एंड आई डिड बीए एंड बीकॉम वन थ्रू. इट इज यू नो हम उसको अघोरी विद्या बोलते हैं. इट्स नॉट अ विद्या, अघोरी विद्या. सो आई डिड माई जेहान एमए एंड बीए फ्रॉम आंध्र प्रदेश, या वरंगल. एंड आफ्टर माय बर्थ, दैट टू ग्रेजुएशन आफ्टर माय बर्थ, आई वाज वेरी डिफिकल्ट चाइल्ड एट दैट टाइम, लाइक अ डिसलेक्सिया काइंड ऑफ, यू नो. तो एनीवे, सो बट कंप्लीट थिएटर पर्सन. थिएटर में बहुत मजा आता है. क्या मजा आता है आज तक मुझे पता नहीं चला. यही मजा आता है, कुछ लिबरेट हो जाता है अंदर की जो है ना, कि दिखाता हूँ साले तुमको. और एनीवे, और लोग ये बोलते हैं ना, बीकॉम नहीं है, बीए नहीं है, डॉक्टर नहीं है, वगैरह वगैरह वगैरह. तो ये अपमान होना बहुत जरूरी है. जिनका अपमान नहीं होता वो थिएटर नहीं कर सकते. इन्फेरिटी कॉम्प्लेक्स के साथ ये बहुत जरूरी है यार. बहुत जरूरी है आपको. यू शुड बी रिजेक्टेड, अदरवाइज यू विल नॉट बी ग्रेट एक्टर. आपको पहले दिन मिल गया ना तो आपकी खत्म हो गई लाइफ. तो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट. एनीवे, सो नासिक में जाके मैंने पहली ये चीज सीखी कि थिएटर ग्रुप का एस्टेब्लिशमेंट नहीं, क्योंकि वो हर वक्त पागल एक्टर्स को, एवरी टाइम दे आर लुकिंग एट मी एंड आई हैव टू सर्व देम. आई एम नॉट लाइक अ फादर. नो, आई हैव माई ओन लाइफ. आई वॉन्ट टू रीड, I want to do my other activities and I am not there to, you know, do other plays which I am not used to. Kisi ne Vappu Kali ka natak laya to main kya karunga. I am with Vappu Kali. There is a ek kahawat hai ki unless and until you understand Vappu Kali, aapko Vappu Kali malum nahi hai ya Pula Deshpande malum nahi hai to aapko dil nahi hai, lekin Pula Deshpande hi janam bhar karte rehna ya aapko dimag nahi hai iska. Anyway, so lekin aapki khoj hoti hai ki theater ke mein chhod do wo jo maine sikha. वो तमुरा लगा के मैं पीछे बैठा था, अब मुझे गाने दो भैया. वो गा के देखना खुद को, ये बहुत जरूरी चीज है.
एनीवे सो आई स्टार्टेड माय ग्रुप बट आई नेवर एस्टैब्लिश एंड इसके बाद मुझे पता चला कि व्हाई आई एम अगेंस्ट द एस्टैब्लिशमेंट इट्स माय ओन जर्नी विद सो मेनी पीपल्स विदाउट एस्टैब्लिशमेंट देयर आर 200 और 500 और 1000 पीपल अराउंड मी हु आर देयर एवरी टाइम सो हर एक नाटक के लिए नया कुछ तैयार करो एस्टैब्लिशमेंट उस नाटक के लिए ये जैसे कि मिट्टी में किला तैयार करते हैं ना समंदर में वो तैयार करो छोड़ दो निकल जाओ आगे You also tried doing commercial theatre. I mean, you started for rehearsals and the plays never happened. You also tried your hand at television. You assisted Shyam Benegal and Arun Khopkar for some films. But I mean, commercial plays, commercial television films, it didn't work for you somehow. So, I mean, why did you decide to stick to this thing called total failure total failure जैसे कि मैं नासिक में था उस वक्त जो हमने वेटिंग फॉर गोडो किया था और बहुत ही मशहूर हो गया नसीरुद्दीन शाह साहब ने मिड डे में उसके बारे में लिखा क्योंकि वो नाटक पूना में नहीं हो चुका और मैंने नसीर साहब से पूछा कि ये नाटक तो मुझे बिल्कुल समझ में आ गया है क्योंकि उस वक्त नाटक की रिहर्सल्स नहीं चालू हुई थी सिर्फ एक वर्कशॉप शुरू हुआ था और वेटिंग फॉर गोडो तो हम उसी के लिए जन्मे थे क्योंकि जैसे कि महानिर्वाण मैंने देखा है हमारे यहाँ दिवाकर नाम के बहुत ही मशहूर और वेरी इंपॉर्टेंट राइटर वॉज अर्लियर टू दिस ही हैज रिटन सो मेनी ब्यूटिफुल सोलोलोकीज एंड मोनोलॉग्स वन ऑफ द वंडरफुल राइटर दिवाकर एंड कंप्लीटली एब्सर्ड एंड दैट काइंड ऑफ राइटिंग सो जिनको वो पता है और जो इर्द गिर्द देखता है तो उनको ये एब्सर्डिटी समझ में आती है और जो मैं जहाँ पे काम करता था मुक्त विद्यापीठ में ओपन यूनिवर्सिटी में वहाँ तो एब्सर्डिटी ही एब्सर्डिटी थी उसके अलावा कुछ नहीं था तो ये समझ में आया कि ये नाटक मैं वहाँ पे करूँगा लेकिन वो भी पहले दिन नहीं शुरू हुआ इसके पहले फिर से वापस स्टार्टेड यू नो नए लोग नए जो वहाँ के नासिक के लोग थे उनको इकट्ठा करके मैंने टू दो चार वन एक्ट प्लेस किए खुद का नाटक कैसे करना चाहिए इसका इकोनॉमिक्स शुरू से तो संहिता से प्रयोग जो हमारी स्क्रिप्ट है उसको लेके नाटक करना और नाटक के बाद उसके शोज करना और इसका इकोनॉमिक्स के साथ तैयार किया जाता है इसका मेरा खुद एक बिल्कुल अभ्यास है एट दैट टाइम आई डिड अगेन 3-4 प्लेज फ्रॉम नासिक अगेन आई फील दैट आई शुड लीव इट एंड मूव अहेड वगैरह वगैरह एंड देन आई वेंट टू मुंबई उस वक्त श्याम बेनेगल साहब नासिक में आए थे और सुनील शानबाग को मेरा ग्रुप के बारे में बिल्कुल पता था तो वो जो एक सीरियल कर रहे थे उस सीरियल में लोगों की जरूरत थी और हमारे ग्रुप के सिवा अच्छा कौन सा ग्रुप मिल सकता था उनको क्योंकि हमें तो पैसा कितना मिलता है मालूम नहीं था उस वक्त पैसा भी शायद नहीं मिलता था और लोग भी अच्छे थे और जो शूटिंग 7 दिन का था पहले डिज़ाइन किया हुआ वो हमने 3 दिन में ख़त्म किया तो बेनेगल साहब तो चकाचौंध हो गए कि यार पैसा बच गया और सब लोग ओमपुरी साहब हम तो देख रहे थे वगैरह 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 पैसा जो मिल गया उन्होंने कुछ 10-12 हज़ार रुपये दे दिए उसमें से हमने नया नाटक किया लेकिन बेनेगल साहब मुझे तो अच्छा लगा कि यार बेनेगल साहब क्योंकि पूरी सारी फिल्में देखी थी और मैं मुंबई में आया आई लेफ्ट नासिक जॉब इट वाज अ गवर्नमेंट जॉब पैसा तो मिलने लगा था मैं बीए भी उस वक्त हो गया था और मुझे ऐसा लगा कि नहीं नौकरी छोड़नी चाहिए ये आई एम नॉट इंटरेस्टेड इन गवर्नमेंट जॉब एंड डूइंग द सेम बोर हो जाता हूँ ये बोर होना भी बहुत जरूरी है थिएटर इफ यू आर थिएटर पर्सन बोर होना चाहिए ये बोर होने से कुछ नहीं होता क्योंकि जैसे कि जिस दिन आप बोर हो जाएंगे ना तभी एक नई अगेन खोज शुरू हो जाती है लेकिन मुक्त विद्यापीठ हैज इन्फ्लुएंस मी अ लॉट इट वाज क्योंकि वहां पे मैंने बहुत सारे किसानों के साथ काम किया आई यूज टू ट्रेवल अ लॉट आई एम अ ट्रेवलर इन अ वे I used to do video films and audio programs and nearly did 150 audio programs and with the various people and I amused. Oh my God, Maharashtra में इस तरह की भाषा बोली जाती है. See, नाटक करने वाला जो आदमी है वो सिर्फ पुणे और मुंबई में अपने इर्द गिर्द देखता है लेकिन what about Maharashtra total? What about the other people? What about the other society? Are you really connected with the society? ये लोग जो काम कर रहे हैं वो मुझे दिखाई दे दिए गए क्योंकि जो खेत में काम करते थे और मुझे ऐसा लगा खेती करना और नाटक करना एक ही है वहां पे एक शब्द था अंतर पिक पालट दो यदि आपके खेत में गन्ना आप लगा रहे हैं तो हर साल आप गन्ना नहीं लगाते
क्योंकि जो आपकी द टेक्सचर ऑफ योर सॉइल ये निकल जाता है, तो इसके बीच में क्या करता है किसान, दूसरा एक माने कि पीजन पी लगाता है, तूर लगाता है या तो कुछ और लगाता है, जिससे उस मिट्टी का जो टेक्सचर है, फर्टिलिटी है, वो बिल्कुल बरकरार रहती है। इसे अंतर पीक पैलेट बोलते हैं। तो मुझे लगा व्हाई नॉट आई एम डूइंग अंतर पीक पैलेट इन थिएटर, सो आई स्टार्टेड रीडिंग स्टोरीज, गोइंग टू द वेरियस होम्स, आई डोंट वॉन्ट एनीथिंग, इट्स माई स्मॉल थिएटर, कनेक्टिंग विद सो मेनी पीपल। सी व्हाई आई एम टेलिंग यू एट द एंड, क्या कनेक्शन है और हाउ आई क्रिएटेड माई ओन पैरेलल सिस्टम विदाउट बॉक्स ऑफिस, विदाउट एनीबडीज हेल्प, टिल टुडे नो स्पॉन्सरशिप, नॉट अ सिंगल पेनी फ्रॉम गवर्नमेंट, नॉट अ सिंगल, इट्स अ सोसाइटी, इफ सोसाइटी नीड्स यू विल सर्वाइव एंड यू ऑल्सो नीड्स, यू हैव टू सर्च इन यूर लैंग्वेज एंड यूर पीपल ऑल्सो, बट दीज पीपल मूविंग विद द दिस, डूइंग ऑल दीज फिल्म in open university, I got that opportunity. Anyway, I shifted Mumbai, and after working with Shyam Benegal for 6 months, I realized, oh no, no, it's not my medium, it's a completely different medium. Normally people think after doing one act play they can easily do full length play, after doing one or two plays they are supposed to do, you know, enter into the serial or they are eligible to do a film. No, these three or four mediums are completely different. Completely. Normally people say if you are a theater person, you can easily act in the film. I totally disagree. It's a completely, you have to be that madness of theater. Theater is for fool people, theater is for beggars, and theater for the people who are intellectuals. It's a completely contradictory, I'm saying, but it's still there. कि ये दिमाग में बिल्कुल अलग होना चाहिए। मुझे ऐसा लगा कि बेनेगल साहब जो कर रहे हैं वो बड़ा है, लेकिन वो मेरा नहीं, क्योंकि बॉम्बे सेंट्रल की यहाँ मैंने रवि केमू को पूछा कि आपके यहाँ जो असिस्टेंट डायरेक्टर्स है उनमें से कौन बड़े हो गए भैया जैम, तो उन्होंने कहा ये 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 ये, मैंने बोला ये उन्होंने जो फिल्में की है तो बिल्कुल बेकार है, तो इसका मतलब ये है मैं तमूरा बजाते रहूं और श्याम बेनेगल का असिस्टेंट मुझे पहचाना जाए, नहीं चाहिए मेरा, मुझे कुछ मेरी आइडेंटिटी होनी चाहिए, इट्स माय आईएसआई सिक्का होता है ना, वो होना चाहिए। तो नेक्स्ट डे ये मेरे एक आई हैव दैट ग्रेट करेज, आई कैन लीव एनीबडी एट एनी टाइम, वंस आई रियलाइज कि इट्स नो, इट्स नॉट माय कप ऑफ टी, आई कैन, सो एक छोड़ दिया जॉब, और मुझे ऐसा लगा कि ये मेरा कप ऑफ टी नहीं है। तो मुझे लगा कि यार नाटक कर रहा हूँ, पैसा नहीं है तो कमर्शियल नाटक करना जरूरी है। तो आई वेंट टू मोहन वाग एंड आई आस्क हिम, आई एम इंटरेस्टेड, ही लुक मी ओके फैंटास्टिक, आई हैव हर्ड योर नेम एंड ऑल दिस थिंग्स, एंड ही आस्क मी एंड समबडी देवेंद्र पेम, वेरी फेमस राइटर एट दैट टाइम, आफ्टर द ऑल द बेस्ट एंड ऑल दिस थिंग्स, उन्होंने नाटक पढ़ा, तो पहला अंक पढ़ा, मैं तो चुपचाप बैठा हुआ था, वो बोला कि 31 दिसंबर को आप नाटक कर रहे हैं, आपकी क्या राय है, क्या रहा है नाटक तो पूरा होने दो, मेरा दिमाग तो चालू था और मुझे किसी ने बताया था, हाँ अच्छा है, बहुत है, बहुत बढ़िया है यार, हर वक्त ये कहो नहीं तो आपको काम नहीं मिलेगा, आपको ये सिखाया जाता है कि आप बड़े हैं, बहुत अच्छे देख रहे हैं, आपकी अच्छी है स्क्रिप्ट, अच्छी है। और खाने लेके गए तो मुझे बोला कि सच बताओ कैसे लगे, तो ये तो प्रॉब्लम आ गया कि सच बताओ, अब तो मैं बताऊंगा। तो मैंने बोला कि ये बेकार है, ये क्यों हम कर रहे हैं, पता नहीं चल रहा, व्हाट इज हैपनिंग इन द फर्स्ट एक्ट, एंड ही टोटल साइलेंस, इट्स यूजुअल, आप किसी के अगेंस्ट बोलो ना तो साइलेंस आ जाता है महाराष्ट्र में, तो उसी वक्त आ गया। उस दिन से लेकर आज तक किसी ने मुझे बुलाया नहीं, मैंने दोस्त को पूछा है भैया मेरे दिमाग में प्रॉब्लम क्या है, इतना अच्छा देखने को हूँ, अच्छा बोल सकता हूँ, मराठी बोल सकता हूँ, एक्टिंग करने की इच्छा है, पैसे भी ज़्यादा मांग नहीं रहा हूँ, तो बोला लेकिन वो नहीं यार, मतलब आपके चेहरे से ये पता चल जाता है कि आपके मन में कुछ अलग चल रहा है, यू आर नॉट कन्विंस। और उस दिन से मुझे पता चला कि नो, दिस इज नॉट माय कप ऑफ टी अगेन, मुझे पता चला कि ये मेरी अकेला चलो रे। सो आई स्टार्टेड डूइंग माय प्लेज ऑन माय ओन, पुटिंग माय मनी, एंड सडनली आई रियलाइज फॉर इन द लास्ट सो मेनी इयर्स कि दैट इज द वे, एंड पीपल यू नो बहुत हार्ड मजा आता है, लेकिन कष्ट बहुत हो गए, बहुत, जैसे कि हम कहते हैं कि हम गाड़गे महाराज के शिष्य हैं, गाड़गे महाराज इज वन ऑफ द इम्पोर्टेंट रिफॉर्मिस्ट एंड सेंट फ्रॉम महाराष्ट्र, इज द लास्ट, उनकी एक बहुत छोटी सी स्टोरी है, वो ये कीर्तनकार थे, वो गाड़ी में बैठे थे ट्रेन में,
और अपने शिष्य के साथ जा रहे थे तो टीसी आया उनको पूछा आपका टिकट कहाँ है तो बोले टिकट नहीं है क्योंकि मेरे पास पैसे नहीं है हम ये इस तरह का काम कर रहे हैं नीचे उतरो अगले स्टेशन नीचे उतरो तो उतर गए सो ही वॉज वेटिंग फॉर द अनदर ट्रेन नेक्स्ट ट्रेन आ गई उसमें बैठ गए सेम थिंग हैपन टीसी आस्क वेर इज योर टिकट आई डोंट हैव टिकट गेट डाउन अगेन नेक्स्ट स्टेशन ही गॉट डाउन उनके शिष्य ने पूछा ये आप क्या कर रहे हैं तो देखिए एक लात बैठ गई तो अगला स्टेशन निकल जाता है ना तो दैट इज द शिक्षण दैट इज द एजुकेशन एक आपको कमर में मिल गई तो आगे जाते हैं जैसे फुटबॉल जैसे फुटबॉल को मारते लात तो लेकिन फुटबॉल आगे जाता है एनी दैट इज द माय द वे ऑफ लर्निंग और अंडरस्टैंडिंग माय लाइफ एंड द सोसाइटी एंड दैट काइंड ऑफ स्टार्टेड डूइंग माय ओन थिएटर एवरी टाइम एंड सो यू केप्ट डूइंग थिएटर फॉर लाइक 15, 20 years, so you have your own process of direction. So I would like to ask, how do you choose which play to do? So do you have a form in mind and then you decide the script or you have a script in mind and then you decide the form or do you choose people and then decide the script? So what is your way of working? Every question is a big question and fantastic. Har ek vyakti ke jo kaam karne wala hai, वो पहले जो लिखता है वो अपने खुद के बारे में खुद के अनुभव के बारे में लिखता है जैसे कि वो इसका आजू बाजू का जैसे जैसे आप आगे निकल जाते हैं तो पता चल जाता है कि यार जो मैं खुद के बारे में लिख रहा था वो इतना काफ़ी नहीं है शायद इसके आगे भी एक जिंदगी है क्योंकि आप देखने लगते हैं ना आप सीढ़ियाँ चढ़े तो जैसे जैसे आप सीढ़ियाँ चढ़ो तो दूर का आपको दिखाई देता है दैट्स अ नॉर्मल थिंग उसी तरह का मुझे लग गया कि आई स्टार्टेड माई करियर एज अ राइटर बट देन आई सडनली रियलाइज ओके राइटिंग इज समथिंग डिफरेंट देन आई केम इन टू द कनेक्शन विद द श्याम मनोहर वन ऑफ द वेरी इंपॉर्टेंट राइटर एंड मकरंद साठे एंड ऑल अदर पीपल एंड जी पी देशपांडे बेसिकली एंड आई थॉट कि दिस इज द प्ले आई वॉन्ट टू डू एंड आई कॉन्ट राइट एंड आफ्टर सम टाइम आई रियलाइज कि एक आदमी बहुत सारे काम नहीं कर सकता राइटिंग डायरेक्शन एक्टिंग टू प्रोड्यूस मैनेजमेंट ऑल दीज थिंग्स सो एक एक मिल जाते हैं तो एक एक छूट भी जाता है जैसे कि मैं एक्टिंग करने में बहुत ही इच्छा थी लेकिन आई ऑलवेज केप्ट माई सेल्फ एज अ ट्वेल्थ एज अ प्लेयर क्योंकि एक्टर्स तो नहीं आते तो उस वक्त आपको काम करना पड़ता है तो मुझे तो पूरा प्ले याद रहता है कुछ भी काम मैं कर सकता हूँ वगैरह वगैरह एनीवे तो लेकिन उस वक्त जो राइटर्स मिले उनमें से जो मकरंद साठे जी थे मेरे कॉन्टेम्पररी मुझे पहले बार में ये महसूस हुआ व्हाट इज कॉन्टेम्पररी समकालीनत्व क्या है क्योंकि हमारे समकाल की हम जिस काल में रहते हैं उस काल की एक वेदना संवेदना और पूरी जो भाषा रहती है उस वेदना को व्यक्त करने की मुझे लगता था कि मकरंद की जो नाटक में मैं देख सकता था और एक कंफर्ट जोन भी मिल गया था कि जैसे कि गजानन परांस पे जैसे एक्टर एक इतना ये जो प्रोसेस है ये अपने आप भी हो जाती है आपके आपके ट्रैवल में ये लोग मिलते ही है आपको जैसे कि समझ संवेदनशील लोग बोलते हैं एनीवे सो ये लोगों के साथ काम करते करते मुझे लगा कि जो पहले जो मेरे नाटक थे आफ्टर द वेटिंग फॉर गोडो एंड ऑल दिस थिंग्स अप टू सूर्य पहले लमाड़ोस इट वाज ऑल अबाउट सोक्रेटिस इसके जो बीच में जो नाटक हमने किए थे ठोम्ब्या नाम का नाटक किया था चौक नाम का नाटक किया था और गोड़ा युग नाम का नाटक किया था वो नाटक समाज के बारे में थे हमारी कॉम्प्लेक्सिटी के बारे में थे हमारे रिलेशनशिप के बारे में थे हमारे जो आसपास जो घटनाएं घट रही थी देखिए After the demolition of Babri Masjid and assassination of again Indira Gandhi and Rajiv Gandhi and the riots and again the BJP was coming like anything, Rath Yatra and all these things, everything was frightening. Us waqt pata nahi chal raha tha ki kya kare. Logon ke saath bhi, jo main keh raha tha ki pre-90 ke pehle, एक आपको जैसे कि आयकर साहब से लेकर सभी लोगों को एक होमोजीनियस ऑडियंस मिल गया हमें नहीं मिला यह हमारा दोष नहीं था
लेकिन हमारे जो समकालीन लेखक थे, आप किसी भी एक का नाम ले लीजिए, जयंत पवार को ले लीजिए, उन्होंने अधांतर नाम का नाटक लिखा है जो बहुत ही महत्वपूर्ण है और आपकी स्टडी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मुंबई में जो कामगार थे वो कामगारों का विस्थापन हो गया, वो जो मील्स थे वो बंद पड़ गए वगैरह वगैरह। तो हर एक राइटर ने अपने आजू बाजू के जो समाज है उसके बारे में एक एक नाटक तो बिल्कुल महत्वपूर्ण लिखा है, और वो नाटक समाज में लेने की उनकी कोशिश जारी थी उस वक्त। जो नाटक हमने किए तो पहले ही एक चंक ऐसा था कि जो हमारे साथ जो हो रहा है, हमारे फैमिली में जो हो रहा है, हमारे आजू बाजू में जो हो रहा है, इसके बारे में थे। इसके बाद के जो नाटक थे कि इसके ऊपर उपाय क्या हो सकते हैं, क्योंकि दिस इज द सिचुएशन, दिस इज द फ्राइटनिंग सिचुएशन, व्हाट इज माय रोल, व्हाट आई कैन डू। एंड एट दैट टाइम वी डिड सूर्य पहले लमानुस विद डॉक्टर श्रीराम लागू, एंड दैट वाज अनदर अ कंप्लीट अ न्यू चांस एंड अपॉर्चुनिटी टू अंडरस्टैंड द होल थिंग। और जहां जहां पे हम गए, क्योंकि लोगों को ऐसा लग रहा था दे वेर आइडेंटिफाइंग सॉक्रेटिस एंड मेधा पाटकर, सॉक्रेटिस एंड अदर पीपल हु आर फाइटिंग लाइक नरेंद्र दाभोलकर एंड ऑल दीज पीपल, सो टू आइडेंटिफाई पीपल। और वहाँ से मेरी जो कनेक्शन थी वो सोशल मूवमेंट के साथ जुड़ गई, जैसे कि मेधा पाटकर हो या उल्का महाजन हो और सुरेखा, जो भी महाराष्ट्र में काम कर रहे हैं। इसके लिए मेरा मॉडल था विजय तेंदुलकर। विजय तेंदुलकर एक ऐसे राइटर है कि जो अपने कमरे में नहीं काम करते थे, आप जैसे कि किसी भी जगह जाओ विजय तेंदुलकर साहब वहां पहुंच गए हैं, उनको पूरा पता है। रामू इज लाइक दैट, ही नोज, अदरवाइज ही इज, वेदर आप उस जैसा नाटक लिखे या ना लिखे ये अलग बात है, विजय तेंदुलकर साहब ने कभी उनके लिए नाटक नहीं लिखा ये सच है, लेकिन विजय तेंदुलकर ने जो स्टेटमेंट्स दिए है और जो काम किया है, उनकी फिल्में देखी है, उनकी जो राइटिंग देखी है, इसके ऊपर उसका प्रभाव है, क्योंकि एक टोटल अंडरस्टैंडिंग ऑफ द सोसाइटी यू कैन इजीली रिफ्लेक्ट इनटू हिज राइटिंग एंड हिज वर्क। मॉडल वो ही था, तो मुझे लगा कि व्हाई आई वांट टू सी दैट, आई वांट टू एक्सपीरियंस दैट, सो आई वेंट टू अनदर प्लेसेस, सो मेनी प्लेसेस आफ्टर लीविंग मुंबई अगेन, क्योंकि टोटल फेल्यूर। आई वॉज ट्रैवलिंग अगेन, नाटक मेरा फेल हो गया, एक प्रेमाची गोष्ठ नाम का नाटक किया था जो कमर्शियल था। उस वक्त मुझे समझ में आया कि कमर्शियल और प्रोफेशनल इसमें फर्क क्या है, मुझे ऐसा लगा कि कमर्शियल प्ले है डॉक्टर श्रीराम लागू एंड निडू फुले वाज देयर एक्टिंग इन आया, और कमर्शियल मुझे नहीं समझ में आ रहा था, क्योंकि लोगों को ऐसा मन में रख के नाटक नहीं लिखा जा सकता। एनीवे, लेकिन वो जो नाटक करने से फायदा हो गया, क्योंकि मुझे डॉक्टर लागू जैसे एक महान व्यक्ति के साथ परिचय हुआ, और रियली अ ग्रेट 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 द लास्ट स्पीसीज ऑफ फैंटास्टिक थिएटर एक्टर, कि जिनको नए लोगों के साथ, नए लेखकों में रुचि है। आजकल के जो फेमस एक्टर्स है, जो जिन्होंने 25 साल में नाटक नहीं देखा है, नाटक ना किया है, उनके बारे में मैं बोलना नहीं चाहता, लेकिन डॉक्टर लागू साहब का मेरे लिए तो एक वो गुरु है। एनीवे, लेकिन उनके साथ जो काम मैं कर रहा था, तो डॉक्टर लागू भी इज एसोसिएटेड विथ नरेंद्र दाभोलकर एंड ऑल दिस पीपल, एंड मुझे यह लगता है कि बहुत ज़रूरी है एज अ राइटर, एज अ पर्सन, एज अ रिस्पॉन्सिबल सिटीजन ऑफ इंडिया, कि हमारे आजू बाजू क्या चालू है। सी, इट इज नॉट थिएटर, यू आर नॉट डूइंग थिएटर इन ओनली ऑन अ क्लाउड, यू आर नॉट, इट्स नॉट क्लाउड नाइन नहीं है, यू आर कनेक्टेड विद द मानुस नाम का बेट नहीं है, यू आर कनेक्टेड विद सो मेनी पीपल, अनलेस एंड यू आर कनेक्टेड विद सो मेनी फील्ड्स ऑल्सो, नॉट ओनली विद द पीपल, फील्ड्स, आपको पता नहीं है इसका मतलब क्या है, आर यू नॉट इंटर, आई एम नॉट इंटरेस्टेड इन पॉलिटिक्स, वाई नॉट, दैट मीन्स दैट यू आर द मोस्ट पॉलिटिकल पर्सन, इट्स अ कन्विंसिंग पोजिशन। नॉर्मली पीपल से ओके देर इज अ डिफरेंस बिटवीन आर्ट एंड एक्टिविज्म, वाई देन टेल मी शेक्सपियर्स प्ले और टेल मी बोरिस पास्टरनाक्स पोएम्स और लाइक दैट, इट्स देर इज द रिफ्लेक्शन ऑफ द सोसाइटी एंड द पॉलिटिक्स, यू कैन सी अंडरस्टैंड। एनीवे, लेकिन ये है हमारे यहाँ, बहुत है, बिल्कुल है। तो लेकिन इसके बाद जगह जगह पे मैं गया, लोगों को मिला, और मुझे ऐसा लगा कि यूजिंग थिएटर फॉर सोशल अवेकनिंग, थिएटर के अलग अलग पहलू भी होते हैं, ये मुझे महसूस हुआ। फिर मैं वापस मुंबई में आया, आई स्टार्टेड वर्किंग विथ एड्स सोसाइटी, मुंबई डिस्ट्रिक्ट एड्स कमिटी, आई वॉज देयर अ जॉइंट डायरेक्टर, आई स्टार्टेड यूजिंग थिएटर फॉर यूनक्स, थिएटर फॉर प्रोस्टिट्यूट्स, बहुत मज़ा आता था, बिल्कुल नए लोग, जो मराठी ब्राह्मण टिपिकल जो स्टेज के ऊपर दिखाई देते हैं वो एक्टर्स से बजे दूसरे लोग आते हैं, उनकी आवाज़ बिल्कुल अलग है,
उनकी बॉडी लैंग्वेज कंप्लीट अलग है, उनके जो विषय है बिल्कुल अलग है, और जिंदगी में और क्या चाहिए, टू अंडरस्टैंड योर सोसाइटी योर पीपल. आफ्टर लीविंग दैट अगेन आई लेफ्ट दैट जॉब एंड यूनिसेफ कॉन्टेक्टेड मी आस्क मी टू, क्योंकि मेरा एक वर्कशॉप लेने की एक खुद की नया तरीका है विच इज़ नॉट बेस्ड ऑन स्टैनिस्लावस की, इट इज़ माई ओन काइंड ऑफ थिएटर ट्रेनिंग. आई नो माई सोसाइटी, आई नो माई पीपल, आई नो माई लैंग्वेज. सो आई वेंट टू नंदुरबार वर्किंग विथ आदिवासी पीपल एंड आई वॉज देयर फॉर वन एंड हाफ ईयर कमिंग एंड गोइंग बैक एंड आई मेड थ्री फिल्म एंड फाइव सिक्स वर्कशॉप्स देयर विथ हेल्थ कम्युनिकेशन. इट्स नॉट हेल्थ एजुकेशन, हेल्थ कम्युनिकेशन यूजिंग अगेन थिएटर. जहाँ पे भी मैं जाता हूँ जयान साहब, वो नाटक लेके जाता हूँ और नाटक को कुछ लेके आता हूँ, क्योंकि लोग जुड़ जाते हैं, ये जोड़ने की प्रक्रिया है. एनीवे सो आई चूज ऑलवेज प्ले, क्योंकि यही एक मेरा दृष्टिकोण अपने आप तैयार हो गया. तो जैसे कि मेरे सामने स्क्रिप्ट आ जाता है, नाटक में देखता हूँ तो इसके नीचे सब टेक्स्ट क्या है, क्या बोलना चाहते हैं, क्या पॉलिटिक्स है, वो मुझे अंदर ही समझ में आने लगता है अपने आप ही, और उससे ही सिलेक्शन हो जाता है क्यों मैं वो नाटक कर रहा हूँ. इट्स नॉट अ नाटक फॉर फैशन नहीं है, वो मेरे जिंदगी का, जैसे कि मैं एक सांस लेता हूँ और सांस छोड़ता हूँ, उसी तरह का मेरे नाटक करने का मकसद है. नहीं तो क्या, मज़ा आना चाहिए, और वो मज़े का जो स्तर है वो स्तर भी ऊंचा होना चाहिए. उसमें एक इंटेलेक्चुअल डिस्कोर्स हो जाता है और खुद एज ए ह्यूमन बीइंग आप एनरिच होने की वो प्रक्रिया है. एक नॉवेल, एक उपन्यास आप पढ़ेंगे तो उपन्यास पढ़ने के पहले आप जो हो, उपन्यास पढ़ने के बाद आप जो हो, इसमें फर्क पड़ना ही चाहिए, नहीं तो वो उपन्यास पढ़ने का कोई मतलब ही नहीं है. सो कैन वी से दैट स्क्रिप्ट और द कंटेंट और द कॉन्टेक्स्ट इज मच मोर इम्पॉर्टेंट फॉर यू? एब्सोल्युटली इम्पॉर्टेंट फॉर मी. इट इज़ नॉट फैशन. आई एम नॉट डूइंग थिएटर कि कुछ ये करेंगे अब वो करेंगे, शेक्सपियर करेंगे. व्हाई आई एम डूइंग शेक्सपियर? Why I'm doing? Nowadays people in Pune also, they are, you know, interested. बहुत हो गया है वो वर्बल थिएटर, अब फिजिकल थिएटर कह रहे हैं. अरे यार, फिजिकल थिएटर करने का कोई मकसद होना चाहिए, क्योंकि फिजिकल थिएटर करने का भी एक अपना पॉलिटिक्स है. या ऐसा नहीं किया जा सकता. वो हर एक मराठी में, अगेन देर इज़ अ फैंटास्टिक पोएट कॉल बासी मर्डेकर, उनकी एक पंक्ति है, हर गारडाची न्यारी शिट्टी, हर ड्राइवरचा न्यारा हात. हर ड्राइवर की न्यारी शिट्टी, तो सिटी लगाते हैं ना, तो हर एक जो गाड़ी चलाता है वो ड्राइवर की अपनी अपनी एक तरीका होता है. तो ये तो है. एंड अगेन मार्लन ब्रांडो साहब को किसी ने पूछा था कि व्हाट इज योर मेथड ऑफ एक्टिंग, एंड ही टुक अ पॉज एंड सेड, व्हाट इज दैट क्वेश्चन, व्हाट इज मेथड ऑफ एक्टिंग, इज अ वेरी यूजुअल क्वेश्चन, व्हाट इज योर मेथड ऑफ एक्टिंग, ही सेड इफ इट वर्क्स दैट्स माय मेथड. वेरी सिंपल, इट शुड वर्क. आई थिंक जो नाटक मैं चुनता हूँ, जो नाटक मुझे बहुत अच्छे लगते हैं, इसका मतलब ये नहीं कि जो बाकी के लोग नाटक करते हैं वो बेकार है. उनका तरीका है, मुझे ये अच्छा लगता है, वो मैं करने की कोशिश करता हूँ. इसमें आशय भी हो, कंटेंट भी हो, और इसका जो रूप बंध है, क्योंकि थिएटर हैज़ देयर ओन फॉर्म फॉलोज फंक्शन, एस्थेटिक्स ऑल्सो, वो ढूंढने की मैं तो कोशिश बिल्कुल जारी करता हूँ. Most of you are actors or directors also. So I really want to know your actor handling process. So most of the time he has worked with non-actors also, and also we did a play called Ashada Til Ek Divas. Ashad Ka Ek Din, you must be knowing Mohan Rakesh's play. And we actors of my age were in that play, and we struggled a lot for that play, and we were not getting what he was trying to communicate to us. So he was very angry at some points because it was a classical play. We were not getting the context. So at that time, Ashada Til Ek Divas, you were quite enraged with us, and you were also very angry because we were quite not getting what you wanted to say. So that is one thing. The other thing is you worked with the sewage workers, the farmers, who are completely non-actors. So how does your actor handling process differ, and what's your take on the current actors? Okay, there are two ways. बहुत सारे ऐसे director होते हैं, उनको लगता है कि actor यदि मूर्ख हो, पागल हो, तो अच्छा है, उसको ज्ञान होने की ज़रूरत नहीं है. और मुझे ऐसे नहीं लगता. मुझे ऐसा लगता है जितना actor सक्षम हो, जैसे कि डॉक्टर लागू, आप किसी भी अच्छा एक्टर देख लीजिए, स्मिता पाटिल, इफ़ यू लाइक स्मिता पाटिल और डॉक्टर लागू और नीलू फुले, दे हैव
अ ग्रेट बैकग्राउंड, राष्ट्र सेवा दल है और बहुत सारे कनेक्शन, वो पूरा पता है उनको. वो अपने आप, जैसे कि मैं शिक्षण के बारे में बोल रहा था, डेफिनेशन ऑफ शिक्षण, तो उनका शिक्षण अपने आप एक हो गया है. दैट इज वाई दे आर एबल टू प्रोजेक्ट एनीथिंग विद दैट वेट. नंबर वन. सो आई एम द अनदर काइंड ऑफ डायरेक्टर. आई वॉन्ट टू वर्क विथ पीपल. मैं नाट्य शिक्षण नहीं बोलता. नाट्य शिक्षण एक शब्द है, नाट्य शिक्षण, थिएटर एजुकेशन. मैं बोलता हूँ एजुकेशन, शिक्षण नाट्य. जो नाटक मैं करता हूँ इसके साथ जो काम करने वाले लोग हैं उनसे मेरा रिश्ता जुड़ जाता है उस समय. और जो टेक्स्ट और अंडर टेक्स्ट है, जो पॉलिटिक्स है, उस नाटक का हम ढूंढने की कोशिश करते हैं. उस यात्रा में, उस प्रोसेस में पूरे लोग अंदर होना मुझे बहुत जरूरी लगता है, टू एजुकेट देम. आफ्टर पोस्ट 90, अगेन सो मेनी सब्जेक्ट्स आर कमिंग इन माय माइंड. हमारा जो इन्फ्लुएंस है, हमारे ऊपर बहुत सारे लोगों के इन्फ्लुएंस है, लेकिन हमारा इन्फ्लुएंस नए लोगों के सामने, आप लोगों के सामने बिल्कुल नहीं है, क्योंकि हमारा आपने कोई नाटक ही नहीं देखा है. और ये महाराष्ट्र भर की, जो महाराष्ट्र भर जहाँ जहाँ हम जाते हैं वहीं की परिस्थिति है. और इतना दिल दुखता है कि परसों मैं वर्धा में गया था रामू, वहाँ पे मराठी नाटक किया तो उन्होंने बोला अब मराठी नाटक मत करो, बायलिंगुअल करो, क्योंकि यहाँ के जो लड़के हैं, नए लोग हैं, उनको मराठी समझ में नहीं आती, और अब सबटाइटल्स दिखाओ. तो मुझे लगता है हर एक, तो वर्धा में एक छोटा गाँव है जहाँ पर मैं मराठी नाटक नहीं कर सकता, और सिचुएशन हैज कम्प्लीटली चेंज्ड. मैं जब सुएज वर्कर के साथ मैंने काम किया, इसके पहले मैंने फिल्म्स किए, डॉक्यूमेंट्री फिल्म्स मैं करता था, और कचरा कुंडी नाम की जो मैंने फिल्म की, अगेन इसके पहले भी मैंने स्पेशल इकोनॉमिक जोन, जो आपको मालूम होगा SEZ नाम की कोई जो स्कीम आई थी, इसके बारे में पहली बार जो इंडिया में मैंने फिल्म की थी. फिर से एक दिमाग में पता चला कि ये किसानों के साथ क्या हो रहा है, कैसे उनके खेत बाड़ी उजाड़ रही है, लोग क्या कर रहे हैं. इसके बाद मैंने कचरा कुंडी की, जो सुएज वर्कर्स है, जो गटर में काम करते हैं, और मुझे ऐसा लगा कि अरे बाप रे बाप, कौन सी दुनिया में मैं रहता हूँ. जो लोग वो बोलते थे उनको पूरा पता है कि, अच्छा उनको एक जैन बता देंगे ना एक चीज, तुरंत वो आपके सामने एक गाना लिखेंगे, और गाने में बिठा के एक आधे घंटे में किसी भी चीज पे ऊपर वो गाना लिख सकते हैं और गा सकते हैं. That is a शक्ति, क्योंकि they have again the tradition of अमर शेख and all these great people, शाहिरी परंपरा जिसे बोलते हैं, अन्ना भाऊ साठे and all these things. मैं तो चौंक गया कि यार these are the people. मुझे आजकल ये लगता है कि यदि मैं पुणे में हूँ या मुंबई में हूँ, इसका मतलब ये नहीं कि मेरी भाषा आपको समझ में आएगी. मेरी भाषा समझने वाला शायद दुनिया के दूसरे कोने में भी हो सकता है, जिसको मेरी संवेदना और भाषा समझ में आएगी, पता नहीं चल रहा, क्योंकि एक फ्रेगमेंटेशन है पोस्ट 90 बिल्कुल. और हम जैसे कि अंबानी साहब की एक स्लोगन थी ना, कर लो दुनिया मुट्टी में, लेकिन दुनिया मुट्टी में नहीं आ रही है, वो तो निकल जा रही है. दैट इज वाई साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स, डिप्रेशन एंड ऑल दीज थिंग्स, दैट इज नॉट ओनली कॉज, बट अगेन पीपल आर फीलिंग दैट दे आर लोनली. एंड द लाइव मीडियम एज अ थिएटर वेयर यू कैन गो एंड आपकी जो खुद की समस्या है वो आप देख सकते हैं. इट्स लाइक इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू सी द प्लेस और कनेक्ट होना. लेकिन सुएज वर्कर के साथ काम करते करते या वो उस फार्मर के साथ काम करते करते यही मुझे मेरी खोज थी कि मेरा नाटक क्या है और किन लोगों के साथ मैं कंफर्टेबल हूँ बोलने के लिए, समझने के लिए, मैं जो चाहता हूँ किसको आएगा. और इनके साथ जब मैंने काम किया, लेकिन आषाढ़ का एक बिल्कुल अलग था, क्योंकि आषाढ़ में आफ्टर सत्यशोधक एंड इट गॉट एब्सोल्युटली हिट, यानी कि कमर्शियली हिट नहीं, नाटक में सुएज वर्कर थे, अंबेडकर राइट नाटक था, महात्मा फुले जी के बारे में नाटक था, GP देशपांडे का नाटक था, तो वो नाटक बहुत ही मशहूर हो गया. एक साल में 118 शोज वी हैड डन एंड कम्प्लीटली दैट वॉज अ फैंटास्टिक एक्सपीरियंस ऑल टुगेदर. बट लेकिन आफ्टर दैट प्ले अगेन so many people came to me, writers came to me and they said okay now next Anna Bhau Sathe, okay next Vittal Ramji Shinde. Then I said oh my god ki this is not me, kyunki mere ghar ke bahar kahi aisi slit nahi lagai ki yahan pe har ek political aur rajkeeya natak ya samajik natak kar sakta. I have to search, and at that time I started reading when Ashad came into my mind, aur mujhe fir se wo wapis
आ गया कि आषाढ़ी इज नॉट ओनली रोमांटिक प्ले, इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट पॉलिटिकल प्ले, क्योंकि मोहन राकेश वॉज अगेन हिज आइडियोलॉजी वॉज कंप्लीटली लेफ्ट ओरिएंटेड. वो लेफ्ट ओरिएंटेड आइडियोलॉजी मैं आषाढ़ में देखने लगा और मुझे महसूस हुआ कि यार मैं इसका इंटरप्रिटेशन कुछ अलग कर सकता हूँ, ये मल्लिका सिर्फ रोने वाली नहीं है. So I changed that, the last piece, she is not crying after departure of Kalidas. So she is alone on the stage with her baby, aur jiske haath mein bachcha hai, wo roegi nahi. She is ready to face, so I am a pro women person, pro children person. Anyway, so the interpretation of Ashad was in my mind, it was a political, and these new people were there, fantastic actor, fantastic. Alok was there and Om Budkar and new generation was there. Again, it was my need, it was my quest कि नए लोगों की परिभाषा समझना, और मुझे लगता है कि उन लोगों के साथ काम करते करते मैं सीख गया, सुएज वर्कर के साथ काम करते करते मैं सीख गया कि प्रॉब्लम्स क्या है. तो सोसाइटी को आप पूरे एक ट्रांसपेरेंट देख के पता चल जाता है कि क्या प्रॉब्लम है नीचे स्तर पे. अपने अपने तबके में काम करते लोग करने वाले लोग बहुत है, लेकिन इन लोगों के साथ काम करते करते मुझे महसूस ये हुआ कि एक नया थिएटर रंग भाषा बोलने की और खोजने की बिल्कुल ज़रूरत है. और शहर में काम करना और छोटे गांव में काम करना, ये फ़र्क क्या है, ये मुझे इट्स ए रियलाइजेशन अगेन, लिबरेटिंग माय सोल की एक क्वेस्ट बहुत होती है, वो हो गई, इसलिए मैं काम किया. लेकिन एग्री तो कोई भी डायरेक्टर हो जाता है इसमें, इट्स ए यूजुअल थिंग, इट वाज नॉट बिकॉज ऑफ दीज यंग पीपल, बट उनकी जो उन्होंने काम किया ओम आलोक और पर्ण ने, वो उनकी बहुत सराहना हो गई नेशनल फेस्टिवल्स में, उसकी सराहना हो गई, बहुत सारे लोगों ने देख लिया, इसके ऊपर क्रिटिसिज्म भी हो गया, ऐसा भी नहीं है, हम तो बहुत क्रिटिसाइज होने वाले आदमी हैं महाराष्ट्र में, और क्रिटिसिज्म इज ए वेरी इंपॉर्टेंट, आई रिस्पेक्ट दैट. Yeah, but I still, we could have done much more better. Yeah, but you can do it. Very difficult play to deal with. Aashad ka hai. Main bhi karunga ab acha natak. Yahi natak acha karunga. So, now you've started to act in your recent play, Samaj Swasthya. And so, are you irritated with the whims and the trouble that the actors are giving because of their dates and their unavailability? So, are you enjoying the question of agonies? we have been dealing with the question of actors. Once an actor gets a serial, he just runs out of the play, even if the play is tomorrow, he just leaves, and then we don't know what to do. So it's also a question of commitment. But you, as an experimental director, have faced with him Jhasa so many times that every time he has to come up, either you have to stand there or someone has to replace. So is this the reason that you have started acting? Actually, jab main natak shuru kar, and also you have started doing your own readings where you don't need anyone but just yourself, so you can just pull off the show and you don't need anyone else at all with you. समय कम है इसलिए मैं फास्ट बोल रहा हूँ. Mm-hmm. उन्होंने कहा है कि एक घंटा, तो एक घंटे में कितना, बार बार बुलाओ यार. Mm-hmm. तो एक एक चीज, अच्छे लोग है यार. मेरा प्रॉब्लम ये होता है कि जो एक्सपेरिमेंटल थिएटर करने वाले आप बहुत कम रह गए. एक्सपेरिमेंटल थिएटर करना ये तो एक गाली देने वाली चीज़ अब लास्ट 10-15 ईयर्स, और नाटक भी दुर्भाग्य से बहुत कम हो रहा है. मराठी नाटक में जो इतना हो रहा था वो बिल्कुल कम होते जा रहा है. मुंबई में छबिलदास था, वो निकल गया, इसके बाद माहिम की शाला स्कूल थी वो भी निकल गई. अब नाटक करने के लिए कहीं स्पेस ही नहीं, स्पेस तैयार करनी पड़ेगी लेकिन नहीं है. और आफ्टर द चेतन दातार, वेरी अनफॉर्चुनेट, ही वॉज अ फैंटास्टिक डायरेक्टर एंड माई कॉन्टेम्पररी थिएटर डायरेक्टर, आफ्टर हिज डिमाइज मुंबई में नाटक ही नहीं हो रहा. आविष्कार नाम की जो संस्था है तो बिल्कुल बंद पड़ गई है, कोई नाटक नहीं करता. पुणे में भी यही है, एक मोहित टकलकर और आलोक और दो नए लोग अभी उभर कर आए हैं, और बाकी के महाराष्ट्र में तो परिस्थिति बिल्कुल गंभीर है. जहाँ पे नाटक होते थे, हर एक गांव में अपना अपना ग्रुप रहता था, उस गांव का एक राइटर है, उस गांव का शायद डायरेक्टर होता था. आप भी जहां से आए हुए होंगे आपको बिल्कुल यह पता होगा कि आपके गांव में कोई ना कोई नाटक वाला था, लेकिन नाटक कंपनी अब बंद पड़ गई है. वो सिस्टम्स जो थी वो सिस्टम बिल्कुल उखड़ गई है. मेरा जो नाटक करने का तरीका अब बदल गया है. मेरा नाटक
मेरे जो इकोनॉमिक्स मेरा नाटक का है वो परफॉर्मेंस के ऊपर आधारित है. यदि मेरे 50 शो हो गए तो मेरा पैसा निकल जाता है, फिर वापिस आना चाहिए ना. और मेरा नाम अतुल पेठे है, इसका मतलब मैं वामनहरी पेठे का कोई नहीं हूँ. लोग बहुत बार पूछते यार नाटक करते इसका मतलब यह वामनहरी पेठे, एक ज्वेलरी शॉप तो तेरे नाम पे होगा. और मेरे नाम से होगा तो मैं शायद ज्यादा और भी अच्छा नाटक करता. एनीवे तो नाटक ज्यादा करना डे वन. नाउअडेज आई हैव अ रिटन कॉन्ट्रैक्ट. इट इज ये आपके मजाक के लिए नहीं है. मैं आऊंगा, 3 महीने यहां पे रहूंगा, नाटक आपके साथ करूंगा, लेकिन आपको 50 शो करने पड़ेंगे. अनलेस एंड अंटिल यू डू 50 शोज एंड ट्रैवलिंग यू विल नॉट अंडरस्टैंड व्हाट इज थिएटर. जैसे कि नीनासम जो ग्रुप है, देखिए उनका भी एक कोर्स है, एक साल का 9 मंथ कोर्स, 3 मंथ तिरुगटा. तिरुगटा मीन्स 100 शोज और 75 शोज. उनका कनेक्शन है, हम क्यों नहीं करते कम्युनिटी थिएटर, हम क्यों नहीं शुरू करते. See, there are 3 only ways. Number 1, government aid. Number 2, box office, जहाँ पे लोग commercial plays देखने जाएंगे. नाटक यदि नहीं चला तो वो बंद कर देते हैं, government aid नहीं मिलती तो बंद पड़ गए. लेकिन हमारा जो नाटक है वो हम खुद चलाते हैं. लेकिन खुद चलाने को एक इसकी मर्यादा भी है, क्योंकि हमारे पास पैसे नहीं है. लेकिन वो मर्यादा हम पार करने के लिए जितनी ज़्यादा शोज हो जाएंगे, जैसे कि यहां भी आज मेरा शो होने वाला था. मैं जहां पे भी जाता हूं फुकट में नहीं जाता, जाऊंगा तो वहां के जो लोग हैं, कौन लोग है, कौन सा ग्रुप है, वो जुड़ना चाहिए. मेरा यहां पे परफॉर्मेंस हो सकता था, लेकिन इट वाज एक्सट्रीमली डिफिकल्ट, क्योंकि 1 घंटे का वो परफॉर्मेंस और इसके बाद ये कॉन्वर्सेशन. सो नेक्स्ट टाइम आई विल डू ओनली दैट परफॉर्मेंस. इट्स ए रीडिंग परफॉर्मेंस. और हर वक्त जैसे कि मैंने जो शब्द आपको इस्तेमाल किया था अंतर पीक पायलट, तो एक नाटक के बीच में कथा या कविता, अरुण कोलटकर की कविता हमने घर घर में जाके 25 शोज के किए थे और हम हेड कलेक्शन करते थे. किसी आदमी ने देखा, अमोल पालेकर साहब ने देखा और 25,000 रुपये दे दिए. मेरे जिंदगी में बहुत ऐसे अनुभव है कि जो लोग पैसे देते हैं, एक आदमी मरते मरते उसने पैसा रखा मेरे नाम से 10,000 रुपये, वो हमने किताब में लिखा है. ये नसीर साहब ने भी मुझे बहुत मदद की है, डॉक्टर लागू साहब ने भी मुझे बहुत मदद की है. और गांव गांव के लोग पैसे देते हैं और नाटक बुलाते हैं. तो 50 शोज, देर आर 36 डिस्ट्रिक्ट्स इन महाराष्ट्र, तो हर एक गांव में हमारा नाटक होता है. क्योंकि वहां के जो संवेदनशील लोग रहते हैं, हमारे कॉन्टेम्पररी एज वेल एज सेंसिटिव एंड सेंसिबल पीपल, दे इन्वाइट. क्योंकि अच्छा नाटक देखने के लिए हर एक आदमी चाहता है. ऐसा नहीं है कि गांव में कोई नहीं है, गांव में कोई जाता नहीं है, ये प्रॉब्लम है. लोग बुलाते हैं. तो मेरा जो नाटक करने का जो तरीका है वो परफॉर्मेंस के ऊपर आधारित है. यदि आपने नाटक करने के लिए मुझे बुलाया तो मैं ये पूछूंगा, भैया आप नाटक में मेरे हो, आपको ये कॉन्ट्रैक्ट, वर्बल कॉन्ट्रैक्ट एंड रिटन कॉन्ट्रैक्ट, नाउडेज आई एम नॉट गोइंग टू सू यू, बट स्टिल ये आपकी कमिटमेंट होनी चाहिए. नहीं तो आप काहे के लिए एक्टर. लोग बोलते हैं हाँ नहीं यार ज्यादा शोज नहीं. नहीं क्यों नहीं, इफ यू आर अ क्रिकेटर देन यू यूज टू प्ले इन रणजी ट्रॉफी, व्हाई सी द तेंदुलकर. नसीर साहब क्यों नाटक करते हैं, डॉक्टर लागू साहब ने इतने साल को नाटक क्यों किया, 50 साल नाटक है, इतने परफॉर्मेंसेस किए, क्यों नहीं उनको पूछते कि आपने इतना नाटक क्यों किया. देर आर, वी हैव अ ग्रेट ट्रेडिशन. देखिए, जाके देखिए प्रशांत दामले का नाटक, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू सी what a energy he creates, Bharat Jadhav and all these people, fascinating. So why I'm not? 10 or 15 shows ke baad mujhe pata chal jata hai ki yaar mere natak mein ye problem hai. Kyunki rehearsal mein bhi nahi pata chal jata, kyunki walking on the blade like natak hai. Aajkal to politically correct natak karna ki zarurat hoti hai. Satyashodhak kiya, logo ne patthar phekna shuru kiya tha. Ye problems hai, wo problems hai. Mahatma Phule ke bare mein ek bamban kyun natak karega. आजकल ये भी है ना कि कौन नाटक क्या कर रहा है और किस मकसद से कर रहा है. समाज स्वास्थ्य 15 शोज के बाद पता चला कि ओके दिस इज द पेस ऑफ दैट प्ले, दिस इज द वे आई हैव टू डू. लेकिन जो एक्टर्स है उसके बीच में डिमांड्स, सीरियल या पैसा वगैरह वगैरह, दैट्स अ यूजुअल फॉर मी. आई नॉर्मली मुझे पता चल जाता है कि ये छोड़ने वाला है, आँख से पता चल जाता है कि ये तो रहने वाला नहीं है, ये पागल है. लेकिन वो डबल कास्ट and I am always there in the wing to do. तो ये भी नाटक उसी तरह से किया. अभी it will complete 75 shows, so 75, near to 75, and 50 shows in Maharashtra and normally without any connection, international and national theatre
दे इनवाइट एवरी टाइम. और देखिए ये सुएज वर्कर्स थे जिनको पढ़ना नहीं आता था, दे वेर इलिटरेट, लेकिन जो उनका नाटक देख के नसीर साहब पैर छू गए और डॉक्टर साहब भी कि इस तरह का नाटक हम नहीं कर सके. वो नाटक नहीं कर रहे थे, जो उनकी जिंदगी में समझ में आ गए जो संवेदना थी वो ही प्रकट कर रहे थे. दैट वॉज अ एक्सट्रीमली फैंटास्टिक लिबरेटिंग एक्सपीरियंस फॉर ऑल ऑफ अस. हमारा वॉइस ही चेंज हो गया, वो पूना का वॉइस नहीं रह गया मेरा. एक एरोगेंसी होती है ना थिएटर में, और आजकल वो दुबे वाली एरोगेंसी नहीं चलती हाँ थिएटर में, वो ग्लोरिफिकेशन के हम बिल्कुल खिलाफ है. और दुबे साहब का नहीं है इसमें कोई गलती, लेकिन वो ग्लोरिफाइड इमेज नहीं है कि वो कुर्सी लेके क्या भिंचो क्या कर रहा है वगैरह वगैरह. आजकल डर लगता है क्योंकि कोई जाके आत्महत्या करेगा, नहीं तो पेपर में और मोबाइल पे रख देगा. तो लोग बहुत सेंसिटिव हो गए, दे डोंट अंडरस्टैंड क्रिटिसिज्म, यू नो. तो पॉलिटिकली करेक्ट होने की जरूरत है, कितना बोले कितना सहन हो जाएगा आपको, ये समझने की बहुत जरूरी है. एक्सट्रीमली डिफिकल्ट टू वर्क, बट इट्स ए ब्यूटीफुल टू वर्क विद न्यू पीपल. I don't know if like you all know, after Dr. Dabholkar's death, he created a movement called Ringan Natya, about which he just gave a book. So like people from all over Maharashtra who were associated with the Andhashraddha Nirmulan Samiti came together and did street plays, of which they performed around how many shows? Like 1,000 shows of different groups all over Maharashtra, and they were propagating the ideology of Andhashraddha Nirmulan Samiti. So after Dr. Dabholkar's death, I remember that you were totally disturbed and you also fell physically, you were ill, and that triggered this whole movement. And so can you share your experiences about Ringan Natya? Yeah. And also I want to just add that that he has not always been associated with only people from arts field, but art field, but also many social activists and like people who are working in different fields. So how important is to connect not only with the people from arts field, but like everyone? Yeah, in very short, because mera answer bahut bada ho jata hai. In short, yeah. Dr. Dabholkar was very my close friend, and his ideology position was very near to me. बहुत सारे उनके साथ मैंने काम भी किया था, और जैसे कि मैंने जिनका नाम लिया था, जिक्र किया था, डॉक्टर साहब, डॉक्टर लागू साहब, वो भी उनके साथ उन्होंने भी काम किया था. लेकिन आफ्टर द असैसिनेशन, ब्रूटल असैसिनेशन लास्ट 5-6 years, एंड वी आर रियली ट्रैवलिंग थ्रू और गोइंग थ्रू रियली अ डार्क पीरियड. इट्स अ रियली एक्सट्रीमली डिफिकल्ट व्हेन यू स्टार्ट डूइंग एंड थिंकिंग ऑफ अवर पीरियड. इट्स अ रियली डिस्टर्बिंग, very disturbing period, very disturbing period. It's a question of identities and so many things, and the way the politics is going on, sensitive people are not still understanding how to tackle the situation. It's not only a question something opposition is coming on, it's the question how to deal with that dictatorship, how to deal with that censorship, how to deal with that other things. And Dr. Dabholkar's assassination is the example of that censorship. You are not allowed to speak like this. लोगों को ऐसा लगता था कि वो धर्म के खिलाफ बोल रहे हैं. और जिस तरह से उनकी हत्या हो गई, इसके बस 15 दिन ही हमारे वो घर आए थे और हमने काम शुरू किया था वगैरह वगैरह. इट वॉज अ रियली बिग अटैक ऑन माई सेल्फ. मुझे ऐसा लगा कि यार ये आफ्टर आगरकर एंड रोधोकर वे, डॉक्टर दाभोलकर इज द लास्ट पर्सन एंड पीपल नो डोंट नो एनीथिंग कि क्या किया है हमने. जैसे तुकाराम जी का एक वचन है ना कि बुढ़ती है जन न देखा वे डोला. समझ में नहीं आ रहा क्या कर रहे हैं लोग, डूब रहे हैं तो क्या करेंगे. ये हर एक वक्त ऐसा इतिहास में और काल में आता ही है. वो काल हमें लगा कि वो दाभोलकर जी के और पानसरे, इसके बाद पानसरे जी की हत्या हो गई. लेकिन मुझे ऐसा लगा कि रास्ते में आके अपना आवाज़ उठाना बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है. तो रास्ते में हम आ गए और जिस तरह से हमने चर्चा की अंधश्रद्धा निर्मूलन समिति के कार्यकर्ताओं के साथ, और महाराष्ट्र में जो जगह जगह पर हमने वर्कशॉप ले लिए, कार्यशाला लिए, इसमें से 16 ग्रुप ने नाटक किए.
और वो नाटक अंधश्रद्धा निर्मूलन के बारे में थे, उनके खिलाफ थे, क्योंकि हर एक के मन में उसके बारे में एवरीबडी वॉज डिस्टर्ब, नॉट मी ओनली बट सो मेनी डिस्टर्ब पीपल केम टुगेदर नेचुरल एंड इट हैपन्ड. और नाटक उन्होंने किए, जगह जगह पे किए, जगह जगह पे उनका प्रदर्शन हो गया और करीबन 1000 शोज आज तक हुए हैं. इसके बाद पानसरे जी का मृत देहांत हो गया, इसके बाद कलबुर्गी और गौरी लंकेश. तो हमें लगा कि रियली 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 डिस्टर्बिंग एंड व्हाट इज माय रिस्पॉन्सिबिलिटी, व्हाट इज माय रोल इन दिस डार्क पीरियड. तो शायद वो मेरी कला जाए जहन्नम में, लेकिन मैं जो चाहता हूँ बोलने के लिए वो मुझे कोई नहीं रोकेगा, मैं तो बोलूंगा ही. बोलते वक्त आई एम अ रिस्पॉन्सिबल पर्सन, आई एम नॉट गोइंग टू यू नो गालियां नहीं दूंगा खुलेआम, लेकिन ये मेरी जिम्मेदारी है कि आवाज उठाना. वो आवाज मैं शायद समाज स्वास्थ्य से भी, समाज स्वास्थ्य इज ऑल्सो जैसे कि आप देखेंगे तब पता चल जाएगा कि इसमें भी वो आवाज आपको सुनाई देगी कि इट्स खिलाफ है, अभिव्यक्ति स्वतंत्र के खिलाफ है. अभिव्यक्ति स्वतंत्र क्या है? क्योंकि आजकल के राइटर, व्हेन पी मुरुगन इज सेइंग दैट राइटर आई एम डेड, राइटर इज डेड, एंड देर आर सो मेनी अटैक्स ऑन द राइटर्स, इनके ऊपर भी कॉटन 52 के ऊपर भी नागपुर में आई वॉज द पर्सन हु कॉल्ड सुनील शानबाग एंड सेड कि ओके आई एम देयर विथ यू. क्योंकि ये नाटक कैसे हो सकता है? इन डेमोक्रेसी नाटक हो सकता है या किसी आर्ट हो सकती है, डिक्टेटरशिप में या हुकुमशाही में नाटक नहीं होता. तो मुझे लगता है कि लोकशाही ये जो मूल्य है वो हमारे लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट है. मेरे नाटक में भी बहुत दोस्त है, बहुत सारे लोग हैं, लेकिन नाटक के इर्द गिर्द जो लोग रहते हैं वो हमारे लिए भी बहुत इतने ही इम्पॉर्टेंट है. कि जैसे कि डॉक्टर के डबोलकर और पानसरे जी के साथ भी हमारा कनेक्शन था और वो जो कह रहे थे वो इतना इम्पॉर्टेंट है. जो काम वो कर रहे थे, लोगों के साथ काम कर रहे थे, जो भाषा का इस्तेमाल वो कर रहे थे, मुझे ऐसा लगता था कि ये लोगों को के मरने के बाद हमारे ऊपर, क्योंकि अमागार दूसरी को बोलते हैं ना भैया, एक दिन आप आएंगे पहली लाइन में, आप कहाँ बच जाओगे? आज आप उस पॉलिटिकल नहीं है, इसका मतलब ये नहीं है जो भी आप करेंगे वो शायद वो पॉलिटिकल होगा ही. बेहतर ये है कि आपको समझ जाना चाहिए कि आप कौन सा पॉलिटिक्स क्या कर रहे हैं. तो मुझे लगता है कि ये नाटक और इस तरह का रिंगन नाट्य करने से मुझे अगेन लिबरेटिंग सोल, मुक्ति मिलनी चाहिए. So I mean this is probably the last question before openings. Yeah, and quite a typical question, but whenever I see you, you are like working with utmost sincerity. You do theater like nothing else. You put 100% of dedication. When I am working, I all obviously I see the fame, I see the money, I everything comes to my mind, but keep like the experimental theater, you have to just be there with utmost sincerity. And when I look at you, you're doing that. Sometimes you are depressed, you're frustrated, but you still keep going, and that's a great quality which I don't think ever our generation, I don't know if it will come to us, but how do you see the next years? What about Marathi theater? You said that the spaces are getting small. When you travel, not many people are interested in watching Marathi theater. So in next few years, what is the situation of Marathi theater? मैं बहुत ही एक आशावादी आदमी हूँ, निराशावादी तो बिल्कुल कभी ही नहीं हूँ, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि this is okay fine after ज्ञानेश्वर 200 years in Maharashtra nothing happened, then came Tukaram in 16th century, right? 13th century ज्ञानेश्वर, 16th century तुकाराम. So in 300 years only saint was एकनाथ. So it is my duty. I might be एकनाथ. ये अपनी लेके जाना चाहिए, तो वारी इसे ही बोलते हैं ना. ऐसा थोड़ी होगा, आएगा वो सुबह कब, फिर आएगी. तो मुझे ऐसा लगता है कि लेकिन काम करने के बाद, इतने सालों के बाद भी ऐसा लग रहा है कि जहाँ पे मैं गया था जालना में, वहाँ का जो ग्रुप एक्टिवेट हो गया, जिन्होंने शिवाजी अंडरग्राउंड भीमनगर मोहल्ला नाम का नाटक किया, आई एम नॉट टेकिंग एनी क्रेडिट बट स्टिल दे आर माई एक्टर्स एंड आई गेव द नेम रंगमला.
And that was a fantastic days. I was with Kankauli people and the group started and so many people like, there are people like, every time Natak nahi hoga shayad. Lekin Natak mein se, jo seekhe hue log hai, mane ki ek hamara dost hai, Natak mein tha, lekin unhone Natak nahi kiya, photography ki. Aur wo aaj international photographer ban gaya, Indrajit Khambe naam ka. Lekin Natak ke, wo khud hi credit dete ki, wo jo workshop hue the, usko drishti mil gayi. To mujhe aisa lagta hai ki, okay, this is my baby universe. Baby universe is a term used by Stephen Hawking. So baby universe mein hum kaam karenge. Bilkul ye karenge, wo karenge nahi. Chota, ek samay ek hi. Aur jo main kaam karta hoon, to mujhe aisa lagta hai ki mujhe bhasha aati hai ya nahi aati hai. Natak aata hai ya nahi aata. Meri pehli dukh ki bhavana ye hai ki jo natak main karna chahta hoon, wo aaj tak maine nahi kiya hai. Us natak ki main khoj kar raha hoon. Ki har ek natak ke baad समझ में आता है कि यार नाटक करते वक्त और नाटक के पहला शो होने के बाद यस दैट वाज द प्ले आफ्टर फ्यू शोज ओ नो दिस इज नॉट माय प्ले अगेन ढूंढा खोज यदि आपको परंपरा मालूम है यदि आपको मैं पढ़ रहा था अगरकर जीव के बारे में तो क्या सिचुएशन थी उस वक्त जो लड़कियों का विवाह होने लड़कियों का सम्मति विवाह उसे बोलते हैं इसके बारे में इतनी चर्चा हो गई आगरकर जी को भी पत्थर जलने पड़े जो हमने नाटक किया है ज्योतिबा फुले के बारे में या रधो करवे के बारे में रधो करवे लास्ट 80 इयर्स नोबडी नोज इन महाराष्ट्र इग्नोर्ड कंप्लीटली सो इफ यू नो दैट ट्रेडिशन यू डोंट हैव टू फियर यू डोंट हैव अफ्रेड क्योंकि ये तो होने वाला है और ये भी समझ में आता है कि यही लोग है वो हमारे बिल्कुल जहन में है हमारे खून में बसे हुए वो ऐसे निकल नहीं जाते तो मुझे ऐसा लगता है कि देयर इज अ डिफरेंस बिटवीन वर्क एंड अचीवमेंट अचीवमेंट ये पुरुषोत्तम गंडक में वाली बात जो है स्टेट कंपटीशन वाली बात है वो मिल गया मुझे लेकिन व्हाट इज वर्क इफ यू अंडरस्टैंड वर्क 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 समथिंग जो मूल्य क्या आपने दिया मरते समय आपको क्या समझ में आया कि एक मूल्य जो विजयाबाई को उन्होंने एक मूल्य दिया जब्बार पटेल इन इज देयर ओन कैपेसिटी लाइक बादल बाबू एंड ऑल दीज पीपल ग्रेट थिएटर पीपल कहाँ गए लोग लोगों का ऐसा क्यों लगता है कि थिएटर में कोई उम्मीद नहीं है या फ्यूचर नहीं है देखिए बादल सरकार और हबीब तनवीर साहब और ग्रेट पीपल शोभू मित्रा एंड ऑल दिस पीपल मुझे ऐसा लगता है यार नाटक में होगा ही और मैंने ऐसे बहुत पढ़ा है जैसे कि नसीर साहब के ने एक दिन एक चीज़ कही थी कि देर इज ऑलवेज फैट लेडी हु इज वॉचिंग फ्रॉम द डार्क दैट इज दैट फैट लेडी मीन्स योर कॉन्शियंस Am I doing right? Am I a responsible person? I want to, मुझे बहुत गलतियाँ, मेरी जो गलतियाँ है, खुद की, as a human being, I am not a perfect, I can't be a perfect, I know that, but still, theater is a medium to resolve the problems. Problems बहुत है, हर एक चीज़ के बारे में problem है, खुद के बारे में है, खुद के sex के बारे में problem थे, हर एक चीज़ के बारे में problem थे, inferiority complex से भरा हुआ आदमी, और क्या कर सकता है, theater, सिंसियरली करेगा या सो एनीवन वांट्स टू आस्क क्वेश्चंस यस A lot of the theater that you're speaking of is based out of the collectivity or the community nature, where somewhere there is some common thing that brings a set of people together. And we talk about our urban spaces like Pune, Mumbai or whatever, but what I'm finding is when we have rage now, when we have anger, when we have frustration against the darkness of our time, and these are very broad statements here, but the issue is that I feel like the way that society is right now, the way that power has been worked into the system, the way that capitalism or post-capitalism is working, all of these things, it's taking out our ability to see each other in the same boat. And everyone is so individualized now, we are so alone right now, that how does one then, the rage of something passes in 1.5 news cycles. Who remembers the fact that Gauri Lankesh
first all of us were writing about it on Facebook and this and that and the other, and then suddenly everyone has forgotten. And that's an example of it. The rage of a Nirbhaya, the rage of a farmer suicide, the rage of a scam. These crazy big stories and big noise. I guess this is outside Stephen Hawking's small universe. I don't know. But in that space, जब ये सब हो रहा है, जब जहाँ पे हमारा ability to be work as a community, to work in relation to each other, at least in the urban spaces, because that's what I know. I don't know what's happening in rural Maharashtra or in the districts. What is your thought about what you have done and what you are trying to do and the way you work? Because your work is about creating community and collectives to get something done, to say something. लेकिन अभी जो हम लोगों को रास्ते में आके कुछ बोलना है कैसे बोले जब वी आर अगेंस्ट दिस होल सिचुएशन? इट्स वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जयंत. लेकिन फिर भी मैं एक ये सोचता हूँ, एक तो जो बाहर का जो फेसबुक एंड ऑल दिस थिंग, आई एम नॉट पार्ट ऑफ दैट. सो जहाँ पे लोगों के साथ बात करनी है, इट्स ए कंप्लीट, इट्स नॉट अ वर्चुअल रियलिटी, इट्स ए रियलिटी. और रियलिटी में कुछ समझ में अलग आ जाता है. ये मेरा पहला अनुभव है. नंबर दो, लोगों के साथ, पुणे मुंबई और बाहर के जो गांव है, और उसे हम गांव कहते हैं लेकिन वो भी आजकल औरंगाबाद और ये मेट्रोपॉलिटिकल सिटीज़ बड़े बन गए, शहर बन गए, वहाँ के प्रॉब्लम्स बहुत ही है हमारे जैसे ही. हर एक के अपने अपने प्रॉब्लम्स हैं, लेकिन वहाँ पर भी एक सेंसिटिव ग्रुप हर वक्त रहते हैं, लोग रहते हैं, जहाँ पे लोगों को ये महसूस हो रहा है कि टू कनेक्ट विथ ईच अदर इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, टू गेट टुगेदर इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. इसका मैं आपको एक अनुभव कह रहा हूँ. हमने अभी मानस रंग नाम का एक थिएटर कॉन्सेप्ट शुरू किया है, 2 साल से वो शुरू हो गया है. डॉक्टर हमीद दाबोलकर, जो सुपुत्र है नरेंद्र दाबोलकर, इज़ अ साइकेट्रिस्ट. पता चला कि समझ में आया कि ओके यार, लोग शायद पक जाएंगे अंधश्रद्धा के बारे में यदि इतना बहस चल रहा है, लेकिन मानसिक आरोग्य के बारे में कोई बोलता ही नहीं है, और लोगों को ज़रूरत है बोलने की, समझने की ज़रूरत है. वहाँ से हम कनेक्ट हो सकते हैं. पता नहीं चलता, यू हैव टू वेट, यू हैव टू बी पेशेंट, यू हैव टू बी एंड ऑल द टाइम ऑल्सो ट्राइंग गिविंग द यू नो कि मैं करने की कोशिश करूँगा, इसमें से कुछ ना कुछ तो शायद किसी को भी. मैं जो कह रहा था कि शायद हमारा कनेक्शन नहीं हो जाएगा इस परफॉर्मेंस के बाद, लेकिन वो देखने वाला दूसरा कोई होगा, उसे वो कनेक्शन हो जाएगा, तो उस कनेक्शन के साथ हम शायद काम इसका बढ़ सकता है या आगे जा सकता है. नंबर टू. नंबर थ्री, अगेन, इट्स नॉट ओनली अ कनेक्टिंग पीपल, इट्स कनेक्टिंग वन सेल्फ. मैं किस क्या करना चाहता हूं और मेरे काम का अर्थ क्या है. जो वर्क में, वर्क की बात मैं डेफिनेशन कर रहा हूं, मेरा अर्थ क्या है, मैं क्यों कर रहा हूं. मुझे कोई भी नाटक करने में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मेरे मन में यह पहला सवाल उठता है कि वो मैं आज क्यों कर रहा हूं, इसका इंटरप्रिटेशन क्या है, करने का मकसद क्या है, वो नाटक मुझे क्या सिखाएगा. इट्स ए टू वे. नाटक के साथ पहले तो मैं बाजू के चीजों को देखता नहीं हूं, पहले वो मैं और नाटक, इसके बाद जो होने वाला है वो हो जाएगा, वो इसमें से क्या निकल जाएगा पता नहीं चलता, लेकिन वो जो आने वाला नाटक है, जो करना मैं चाहता हूँ. जैसे कि फॉर एग्जांपल, आई डिड वन सडनली वन डे, मुझे ऐसा लगा कि आई हैव टू, एक दिन सुबह सुबह एक इमेज आ गई कि आई एम ब्लीडिंग फ्रॉम इनसाइड और आउटसाइड, द नेक्स्ट क्वेश्चन, एंड आई कन्वर्टेड दैट इनटू वन प्ले. दैट वॉज द ओनली वन शो, फर्स्ट एंड लास्ट शो वी डिड, एंड उसका नाम भी मैंने दिया था प्रोटेस्ट, उसका नाम भी नहीं था, यू कैन सी इट ऑन वीडियो. सो देर वॉज ऑन द लेफ्ट साइड देर वॉज अ स्क्रीन एंड राइट साइड देर वॉज अ स्क्रीन, ऑन द लेफ्ट साइड ओनली हेड एंड ऑन द राइट साइड द प्रोजेक्शन ऑफ द रेस्ट ऑफ द बॉडी वॉज देयर, एंड इट वॉज जस्ट 15 मिनट्स. आई वॉज जस्ट सिटिंग एंड द ब्लीडिंग वॉज देयर, आई वॉज ब्लीडिंग एंड दैट वॉज अ ट्रिक नो डाउट, बट आफ्टर द 15 मिनट्स 45 मिनट्स और 60 मिनट पीपल वेयर देयर sitting, oh my god, that was a complete different experience, and I disappeared. I never came back. Okay, now Atul Pethe is here. So I disappeared means I went into my room and I didn't meet anybody, but this was the expression.
to express myself, to connect with my agonies, I think, and to understand what is the nature of agony, I think that is important for me. And you, it's not a Mumbai or Pune or this is good or this is bad. No, I can see so many problems. There are good, there are fantastic, I have seen and some same happening in the Kerala also. I have seen Deepak Shivaraman's play, amazing play, Caligari, House of Caligari. It was in a warehouse, the 60 people were there. fantastic. But that is his theater. That is his way of doing theater, probably. Probably वहाँ के लोगों को वो अच्छा शायद नहीं लगता होगा, लेकिन जो वो उस दिन का अनुभव था, या अभी जो मैंने हमने नाटक देखे, या पुणे में जो नाटक करने वाले लोग हैं, इन्होंने जो किया था बिन कामा से संवाद आलोकनी और धर्म कीर्ति का जो नाटक था, इम्पोर्टेंट है. और जो मोहित टकल कर ट्राई कर रहे हैं, लेकिन हर एक को नाटक करना और नाटक करने से कनेक्ट भी हो जाना, ये बहुत ज़रूरी लग रहा है. नहीं तो सोसाइटी कौन सी, किस लिए और कहाँ, हमारा लोकेशन क्या है. आई कैन डू प्ले फॉर हंगेरियन पीपल. सो आई एम स्टूडेंट ऑफ DSM. तो मुझे आर्ट फॉर्म में, नाटक में, आई एम इंटरेस्टेड बेसिकली फॉर द फैक्ट दैट आई एम इंटरेस्टेड ऑन द फैक्ट दैट मेकिंग ऑफ द क्राफ्ट ऑफ नाटक इज वॉट इज अट्रैक्टिंग मी. एक स्क्रिप्ट प्लेयर तो वो कैसे इंटरप्रेट करता है, वो किस तरीके से डायरेक्ट होता है, आर्ट फॉर्म कैसे आता है, स्पेस में से कैसे खेल सकता है, कॉम्पोजिशन कैसे खेल सकता है, दिस आर द थिंग्स दैट give me happiness and that's how I am getting into Natak and that is what is going on in my mind. But ye jo bolta like society ke liye kuch karna, what are the things that is coming out of the society, these are the, not the things that I have in my mind right now. Ye kahin na kahin aap jaise bola, this might come when you are going forward whatever it happens. So aapne jab start kiya tha, aapne bola ki when you are doing it in the childhood no to karna tha, aapko bhi ऐसे ही शुरुआत हुआ? और ऐसे ही शुरुआत. और जो मैं बोल रहा था कि बीच बीच में एक तो बाहर शायद डिमोलिशन ऑफ बाबरी मस्जिद, तो उसके बारे में चर्चा तो होगी, दिमाग में आएगा. इसके जो एक्सपीरियंस था, अनुभव था, वो अनुभव लेने की क्षमता है या नहीं आप में, या कोई भी बाजू के बिल्डिंग में कुछ भी हो जाने दो, लेकिन मेरे ऊपर असर नहीं पड़ेगा, ये तो नहीं होगा. If you are a sensitive person and if you are an actor, then your five senses are always jagrut rahenge. If you are a theater person, क्या हो रहा है, इसका मतलब क्या है, इसका अर्थ क्या है, ये ढूंढने की हम तो कोशिश करेंगे ही ना. Express नहीं तो क्या समझ में क्या आएगा. You can't do कहीं पे cloud nine पे नाटक नहीं कर रहे. You are part of this society. और ये होना जरूरी है, ऐसा मैं नहीं बोल रहा हूँ. This is my way of doing theater. ये हो गया हमारे ज़िंदगी में, लोग मिल गए, नाटक देख रहा था, कुछ आजू बाजू हो रहा था, इसका असर पड़ रहा था. शायद आपके ज़िंदगी में भी यही होता होगा. यू प्रोबेबली यू मस्ट बी 25 ईयर्स ओल्ड, आफ्टर 30 ईयर्स प्रोबेबली योर प्ले, योर थिएटर हैज़ कम्प्लीटली चेंज. जो नाटक आज आप कर रहे हैं, वो बिल्कुल 30 साल के बाद वैसा कैसे करेंगे. और कोई भी नहीं कर सकता. आलेकर साहब ने जो नाटक लिया है महानिर्वाण, उन्होंने जो आगे वाले नाटक लिखे हैं बिल्कुल बदल गए हैं. कंप्लीट फेल्यूअर्स प्रोबेबली, बट दे आर कंप्लीटली डिफरेंट प्लेस. हर एक की जिंदगी में ऐसा होता ही है, क्यों नहीं होगा. एंड इफ यू आर अ सेंसिटिव पर्सन, वांट टू बी स्टे सेंसिटिव सेंसिबल, तो कुछ ना कुछ तो फर्क पड़ जाएगा, अच्छा भी निकल जाएगा, कहीं शायद पता नहीं चलेगा. लेकिन एक खोज ही रहती है ना कि क्या हो रहा है. और मैं नाटक सोसाइटी के लिए, सोसाइटी में क्या चल रहा है इसके ऊपर मेरा नाटक नहीं रहता. मेरा क्या हो रहा है, व्हाट इज माय क्वेश्चंस, वेदर इट इज फिलोसॉफिकल क्वेश्चंस और मेटाफिजिकल क्वेश्चंस, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट फॉर मी. इट्स ए, आई विल नॉट से एग्जिस्टेंशियल, बट इट्स ए फिलोसॉफिकल क्वेश्चंस. इससे शुरू हो जाता है, बाद में वो विसर्जित हो जाता है. ज्ञान मिल गया तो ज्ञान सिर्फ बुद्ध लेके नहीं रहे, वो फिर वापिस सोसाइटी में गए. और ज्ञान को विसर्जित करना हमारे लिए जरूरी चीज है. एक पॉज, वन सेकंड. जिनको निकलना था उसके लिए निकल जाइए.
क्योंकि बाकी देन एनीवन एल्स वांट्स टू इज स्टेइंग यू कैन आस्क कंटिन्यू टू आस्क क्वेश्चंस जस्ट लेट द व्होएवर इज गोइंग टू दिस थिंग गो 7:40 यू कैन मेक इट थैंक यू सो मच थैंक यू बाय सर जैसा आप बता रहे थे कि जैसा आप आज के टाइम पे बहुत सोचना पड़ता है कि मतलब पॉलिटिकली करेक्ट होना पड़ता है ये सब सोचने वाले लोग एकदम सेंसिटिव हो गए तो वो सारी चीज़ें आपकी राइटिंग में कैसे आप मतलब इन्फ्लुएंस होती है कैसे आपको अफेक्ट करती हैं वो सारी चीज़ें आज के महाराष्ट्र टाइम्स में मेरा एक आर्टिकल है इट्स ऑल अबाउट डिमोलिशिंग पुणे इज वेरी इंपॉर्टेंट थिएटर बालगंधर्व और इसके ऊपर बहुत चर्चा हो रही है आज जो मुझे समझ में आए क्योंकि बहुत सारे लोगों ने फ़ोन किए SMS किए वगैरह वगैरह व्हाट्सएप किए पॉलिटिकली करेक्ट इसमें मैंने एक बात कही है कि देर आर ओनली 3 वेज एक तो वो डिमोलिश करने वाले ही है क्योंकि इसमें पैसे उनको शायद मिलेंगे मुझे पता नहीं क्योंकि मैं तो उनके ऊपर ये मुकदमा तो नहीं चला सकता तो एक जो ग्रुप है वो कहता है कि उसको तोड़ो दूसरा ग्रुप है वो कह रहा है कि पूले देशपांडे साहब ने उसका डिजाइन किया है प्रिजर्व करो और मैं बोल रहा हूँ कि एक डील करो कि ये होने की ज़रूरत है वहाँ पे कि 300 600 एंड 1200 कैपेसिटी 3 थिएटर शुड बी देयर एंड 1 2 3 4 5 6 इसमें मैंने एक सेंटेंस लिखा है कि जहाँ पे वहाँ पे जो जो काम करते हैं वो पुणे महानगर पालिका के कर्मचारी रहते हैं वो थिएटर में आस्था और रुचि रहने वाले लोग थिएटर में कभी दिखाई नहीं देते गवर्नमेंट के या महानगर पालिका के जैसे कि आपको पृथ्वी में बिल्कुल अलग महसूस होगा या यहाँ पे जैसे कि वहाँ आए किसी ने कॉफ़ी दी एक जो पर्सनल टच था वो आपको कभी भी महसूस नहीं होगा वो शब्द लिखने के बाद मैंने तुरंत इन द ब्रैकेट लिखा कि मैं उस कामगारों को दोष नहीं दे रहा मैं सिस्टम को क्योंकि वो कामगार आज शायद थिएटर में होगा और नेक्स्ट डे ही प्रोबेबली शमशान में भी हो सकता है क्योंकि उसकी बदली हो जाएगी ये जो दिमाग में रखने की कोशिश करना जरूरी है क्योंकि अर्थ निकल जाएंगे शायद ये देखना आजकल बहुत हमें जरूरी लगता है क्या हम लिख रहे हैं क्या बोल रहे हैं इट्स ऑल रिकॉर्डिंग हु नोज आफ्टर 50 इयर्स इसके ऊपर राइट्स भी हो जाएंगे मैं हर वक्त बोलने की और समझने की और समझाने की यह कोशिश कर रहा हूं लेकिन स्टेटमेंट है लेकिन स्टेटमेंट करते करते स्टेटमेंट करने के 2 चीजें होती है कि एक दगड़ उठाई है पत्थर फेंकी है लेकिन हम पत्थर के खिलाफ है लेकिन हमारे शब्द ये भी पत्थर जैसे नहीं है विचार करने की जो अवसर है और रिस्पेक्ट करने की दूसरे के विचारों के बीच रिस्पेक्ट करने की यह जरूरी है हमारे काम में भी ये नहीं हो सकता कि एज एन आर्टिस्ट आई एम यू नो कोई भी मुझे पूछ नहीं सकता कोई भी पूछ सकता है हमारे सवाल क्या चल रहा है ये देखना मुझे ज्यादा जरूरी लग रहा है आजकल गुड थैंक्स अभी आपने जैसे बीच में कहा था कि सत्यशोधक का एक शो था जिसके अंदर नाटक के बीच में या फिर ऑडियंस ने सॉरी आई वॉज विथ हिम सत्यशोधक में एक एक, एक सत्यशोधक में एक सीन ऐसा था कि जहाँ पे ज्योतिबा फुले जी के शाला में पाठशाला में एक आदमी एक बैग लेके आता है सैक लेके आता है और वो कहता है वो रखता है उनको पता नहीं चलता कि इसमें क्या है तो उसमें से एक लड़की बाहर आती है चौंक जाते हैं कि क्या है यार तो उस वक्त लड़कियों को शाला में भेजना अलाउड नहीं था लोग मारते थे तो ये जो सीन था ये पॉलिटिकल सीन है और हमने कहा कि आपका नाम मुक्ता रखेंगे क्योंकि एक लिरिकल है सेंस उसको कि मुक्ता इट्स ए लिबरेशन एंड इट्स ए न्यू स्टार्ट फॉर विमेन्स एजुकेशन इसके बाद चर्चा हुई 25 शो के बाद एक संगठन आ गई और वो बोली कि वो नाम बदलो नहीं तो हम नाटक बंद करेंगे क्यों देखिए वो जो आदमी आता है वो रामोशी है
He is not from Matang. Or Mukta Salve, she was the first student of Jyotiba Phule. She was a Matang. And the person who comes was a Ramoshi. कि मैं रामोशी आया हूँ ये देखिए आपके स्कूल में देखिए उनका मुद्दा बिल्कुल मैं सोच में पड़ा यार यार सच है क्योंकि उनकी आइडेंटिटी का सवाल था उस मातंग समाज में मुक्ता साल्वे जो पहली लड़की है उसको तो क्रेडिट मिलना चाहिए आई वॉज नॉट अरेगेंट आई लिसन आई सेड ओके योर पॉइंट इज वैलिड बट माई इंटेंशन इज नॉट लाइक दैट यू प्लीज सी द प्ले नाटक के शुरू के पहले हम इन लोगों को अभिवादन करके नाटक शुरू करते हैं उन्होंने नाटक देखा नाटक उनको बेहद पसंद आया लेकिन ये मेरी भी मैंने जिम्मेदारी मानी कि अंत में मैंने दो डायलॉग्स बदल दिए व्हाई नॉट वी आर डूइंग थिएटर 100 शोज तक हमारा कुछ ना कुछ तो बदलाव इसमें आता ही है लोग भी बोलते हैं एक इंटरेक्शन भी हो जाती है नाटक एक स्टैग्नेंट नहीं हो सकता इट्स नॉट लाइक अ फिल्म और फिल्म भी बदल दी है गुरुदत्त साधनी भी बदल दी है ऐसा थोड़ी है प्यासा का एंड बदल दिया है 8 दिन यहाँ जो लगी थी इसके बाद वो बदल दिया है एंड एनीवे सो व्हाई नॉट थिएटर थिएटर यू कैन बट दैट्स अ पॉलिटिकल कि मुझे ये समझ में नहीं आ रहा था नाटक के शुरू में शाहिर कहता है जय अंबे जय जगदंबे नमन तुझे विद्युन डफावर धुनधुने तान ये जो पहली शुरुआत है एक रिहर्सल में एक हमारे दोस्त थे राजू उन्होंने कहा दादा ये बिल्कुल पॉलिटिकली गलत बात है नाटक तो आप कर रहे हैं ज्योतिबा फुले का और जय अंबे जय जगदंबे कैसे आएगा क्योंकि उनके खिलाफ थे वो तो हमने वो शब्द बदल दिया जय स्वातंत्र्य जय समते नमन तुझे विद्य करुण प्रारंभे ये बिल्कुल बैठ गया क्योंकि ही वॉज अबाउट स्वातंत्र एंड समता दैट इज द पॉइंट टू अंडरस्टैंड कि ये क्या हो रहा है और वैलिड पॉइंट्स भी हैं एक्चुअली मेरा क्वेश्चन जो था वो इसी में कवर हो गया बिकॉज माय क्वेश्चन वाज गोना बी हाउ डू यू रिएक्ट टू द इंटॉलरेंट ऑडियंस व्हिच इज देयर अराउंड एंड हाउ डू यू नो हाउ फ्लेक्सिबल आर यू विद द प्लेज एंड द लाइंस दैट यू चेंज बट दैट्स ऑलरेडी उत्तर देऊन टाकले नहीं इसमें सत्य समाज स्वास्थ्य में भी रामू को ये बहुत दिलचस्प बात कहनी चाहिए कि सत्य समाज स्वास्थ्य देखने के बाद एक अंबेडकर राइट आदमी आया मुझे मालूम नहीं था वो बोले कि देखिए आप तो बम्मन हो यू डिड इट डेलिबरेटली जो दूसरा मुकदमा जो चलाते हैं डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर वो हारते थे तो ये तो आपकी साजिश है देखिए भैया ऐसे नहीं कुछ हमारा पूरा बैकग्राउंड देखिए ऐसा थोड़ी है और इसके बाद कोई इंसिडेंटली एक आर्टिकल आया डॉक्टर अंबेडकर हरले तरी जिंक ले क्योंकि डॉक्टर अंबेडकर इज नॉट ओनली फॉर द लीड पीपल और शिखा संघर्ष करा संगठित हुआ ही इज फाइटिंग फॉर करवे फॉर द वीमेन्स इश्यूज फॉर द लैंगिकता के बारे में वो बात कर रहे उनके बात समझ में आई लेकिन हमने नहीं बदला वो बदले आपको सुन के हैरत होगी मैं जयंत पवार की जो स्टोरी पढ़ता हूं वो सम्यक साहित्य सम्मेलन है जो अंबेडकर राइट नॉर्मली फुले एंड और बहुत ही अच्छा ऑडियंस होता है बिल्कुल ब्यूटीफुल सम्मेलन होता है उसके बाद एक ने मुझे बुलाया देखिए आपका बहुत अच्छा पढ़ते हैं मजा आया लेकिन इसमें जो एक पीपल के बारे में आप बोलते हैं ना द ट्री पीपल ट्री बोलते हैं पीपल वो बदल डालो क्यों क्योंकि स्टोरी मिस्टीरियस है इट्स ए स्टोरी रहस्य कथा है और हमारे यहाँ पे पीपल का जो पेड़ है इसके ऊपर भूत या घोस्ट रहते हैं तो बोले नहीं नहीं इट इज अगेंस्ट द आवर बुद्धिज्म क्योंकि बुद्ध जहां पे बैठा हुआ है वो पीपल का पेड़ है अगेन ब्राह्मण इट इज योर साजिश कि पीपल पेड़ को ये मैंने बोला भैया आपकी बात समझ में है लेकिन एक पेड़ ऐसा दिखाओ कि जो मैं अब ले सकता हूं कोई भी पेड़ तो इसके बारे में चर्चा होगी और कोई ना कोई तो पत्थर उठाएगा वो हंसने लगा तो बोला दादा मैं शायद आपको फुटनोट दे दूंगा ये मेरा कोई मकसद नहीं है मकसद खड़ा करना ये ऐसा
गेम कोई थोड़ी मकसद होता है टू प्रोवोक पीपल. आई एम नॉट हियर टू प्रोवोक पीपल, आई एम हियर टू दे शुड थिंक. तो बेसिकली आप ऐसा सोचते हैं कि जब आप नाटक ऑडियंस को दिखाते हैं तो आप चाहते हैं कि वो सोचें बेसिकली. बिल्कुल, विचार सन्मुख और विचार विन्मुख ये बहुत इंपॉर्टेंट है. कौन आदमी बेकार का नाटक या कोई उपन्यास पैसा खुद का बेच के, मजा तो आना चाहिए. विचार विन्मुख होने से फायदा भी होगा ना. उसी से कहीं आसपास मिलता जुलता है कि आपने कहा कि हम भी चाहेंगे जो हम एक बात कहना चाहे उसको लोग सोचे, पर अभी दिक्कत क्या होती है कि मेरे पास कुछ कहने को है. अब मुझे नहीं पता कि मैं एक्टर हूँ, राइटर हूँ, डायरेक्टर हूँ. अभी मुझे वो समझ नहीं आया कि मैं क्या हूँ. मैं कभी लिखने लग जाता हूँ तो अगले दिन आके एक्टिंग करता हूँ, फिर कभी लगता है कि यार डायरेक्टर बहुत उसमें कन्फ्यूजन है, क्लैरिटी नहीं है. पर इतना पता है कि मेरे पास कुछ कहने को है और मुझे लगता है कि मैं बहुत ज़रूरत है कि अभी बोलूँ. लेकिन जब अपने घर में, चाहे वो घर यहाँ का घर हो, चाहे वो घर अपना जिसमें हम अपना जहाँ पे हम पले बड़े हैं वो घर हो, वहाँ पर ही बात करना मुश्किल हो जाता है कभी कभी, क्योंकि सामने वाला सुनने को तैयार नहीं है. और ये हम सबके साथ है कहीं ना कहीं आज के दिन पे कि लोग सुन ही नहीं रहे एक दूसरे को, तो सोचेंगे कैसे. वहाँ पर मुझे ऐसे लगने लग जाता है कि मैं क्या अब बनाऊँ, कैसे बनाऊँ, जब मैं अपनों के साथ ही एक लड़ाई कर रहा हूँ, जूझ रहा हूँ, तो मैं क्या 20-50-100 लोगों को समझाऊंगा, दिखाऊंगा या कुछ बनाकर उनके सामने प्रकट करूंगा, जब मुझे एक कॉन्वर्जेशन में अपने आप अपने लोगों के साथ ही नहीं कर पा रहा हूँ इस बारे में, एक विषय में. वो अब इस चीज से मैं जूझ रहा हूँ, तो मैं आगे वाला स्टेप ही कैसे लूँ. एक एक्सरसाइज है, इसके लिए 2 मिनट या 3 मिनट लगेंगे. सिंपल एक्सरसाइज, आप और आप हर एक कोई एक पार्टनर हाथ लेके उठाइए. पार्टनर योर पार्टनर टेक हिम, उसको भी दे. ओके, आप में से एक है जो मुट्ठी बंद करेगा. ये इफ यू नो दिस एक्सरसाइज जस्ट लीव इट, यू नो दिस एक्सरसाइज. ओके, एक मुट्ठी बंद करेगा और दूसरा पार्टनर उसको खोलने की कोशिश करेगा. चलो शुरू करते हैं. किसी भी चीज मुट्ठी खोलनी है और किसी भी चीज मुट्ठी बंद करनी है, आप ही करिए एक्सरसाइज उनके सामने, उनको देख के बिल्कुल देख के एक दूसरे को. आप शुरू कर दिए, एक को मुट्ठी बंद करी दी, मुट्ठी बंद करनी है, आपको खोलनी है. आपको खोलनी नहीं है लेकिन आपको खोलनी ही है. समझ में आ रहा है क्या बोल रहा हूँ? सामने वाले ने बंद ही कर दी है और वो ही इज ट्राइंग टू ओपन दैट. बंद रखना है. ओके, बंद रखना ही है आपको और दूसरे को खोलना ही है. ओके ओके ओवर. ओके, चेंज द पोजीशंस नाउ. क्या किया? ओके, चेंज अगेन. जिन्होंने मुट्ठी बंद की थी वो अभी खोलेंगे, आप करो. ओके, आई विल स्टॉप हियर बिकॉज क्या हो रहा है मुझे बंद ही रखनी है, उसको खोलनी ही है, तो कुछ नहीं हो रहा. ये हमारा एक्सरसाइज बिल्कुल इंपॉर्टेंट है, फिलोसॉफिकल है. अगेन हम पहले क्या करते हैं, एनग्रोचमेंट करते हैं फिजिकल. मैंने कब कहा था कि आप मत बोलिए? अब आप सब लोगों की मुट्ठी बंद कर दीजिए और मैं खोलूंगा आपको, आपकी मुट्ठी बंद कर दीजिए. अब पता चल गया ना मेरी ट्रिक, खोलिए. कोई भी खोलेगा नहीं शायद, दो लोगों ने. अब तय करो कि खोलेंगे नहीं, तय करो. आई विल वेट फॉर दैट, आई विल मीट यू आफ्टर 1 आवर. वो खोलेगा ही यार, अभी क्यों? शायद जिंदगी में ये भी वक्त आता है ना कि वक्त देने की जरूरत है. वो बोलेंगे आज नहीं बोलेंगे तो कल बोलेंगे. ये तो साइकोलॉजी में हमारा पहला एक समय देना खुद को भी और दूसरे को भी. हम फिजिकल अटैक करते हैं, सुनता नहीं है सुनोगे, और या तो सुनने की एक्टिंग करते हैं. It's नहीं सुन रहे, ठीक है. It's like throwing a seed and leaving it. Absolutely. Take your own time. It will and trust. Yes. And that is a metaphor. Thank you. Because no matter the words that come from your mouth or it's a seed, it will always have an effect. Like water dropping will always have an effect. So you
you just believe in that, the law of nature. If not today, tomorrow, it will. Yes, sure. That is the point. So wait for that, and it's very important कि आपको कुछ कहना है. बहुत सारे लोग ऐसे हैं आपके आजू बाजू के, उनको कुछ कहना ही नहीं. It's fantastic, and the day will come. People will. And you will find your own language, probably different kind of language. जो हम सीधा जाने की कोशिश कर रहे हैं, वो शायद रास्ता यहाँ से निकल जाएगा. Last one. जालना में मैं जब गया था, वहाँ के जो किसान लोग थे, वो बिल्कुल मैं जो बोल रहा था, उनको समझ में नहीं आ रहा था. वो मेरी एरोगेंसी थी, समझ में कैसे नहीं आ रहा? क्योंकि वो उन्होंने ये सुनना चाहिए. उनकी जो प्रॉब्लम्स है, वो बिल्कुल अलग थे. क्योंकि उनको गन्ना तोड़ने जाने था. वो गन्ना कहाँ से? वहाँ की जो शिवसेना थी, उसके बारे में उनकी चर्चा आपस में चलती रहती थी. वो मुझे नहीं बताते थे और मुझे मालूम भी नहीं था. पहले 8 दिन कुछ नहीं हुआ. आईने के सामने सिर्फ आप कुछ कर रहे हैं और आईना कुछ बोल नहीं रहा. ये जैसा महसूस होता है ना, आईना है. एक दिन मुझे महसूस ये हुआ बोलते बोलते कि यहां से शुरुआत नहीं करेंगे, शायद वहां पे बोलते बोलते जहां उनके घर में गया था खाने के लिए, तो मुझे ऐसा लगा कि अरे वेर इज योर टॉयलेट? नो, देर इज नो टॉयलेट. नो टॉयलेट, वी विल बिल्ड इट. एक घर में हमने 8 लोगों ने पूरे थिएटर वेटर बंद एक टॉयलेट बांधा. जस्ट इन से 30-40 10,000 rupees. उसके लिए मैं नासिक गया. वहाँ के जो, क्योंकि वो मुझे मालूम था कहाँ पे मिलते हैं, हाउ टू बिल्ड अप द टॉयलेट. वहाँ से 2 लोगों को उठा के लेके आया. राजकुमार तांगड़े जो यहाँ पे आया था, उसके घर में जो टॉयलेट बांध दिए वो हमने बांध दिए इस हाथ से. वहाँ से हमारा कनेक्शन हो गया घर वालों के साथ और पूरे जालना के जाम समर्थ के लोगों के साथ. So, पता नहीं चलता कि यहां से नहीं, शायद यहां से होगा. आप मुट्ठी कितने भी बार बंदर को, मैं बोलूंगा भी नहीं आपको, लेकिन खोल दी है आपने, अब मैं बोलूंगा. थैंक यू. एक सवाल ये कि नाटक वालों का सबसे बड़ा स्ट्रगल ये होता है कि कैसे कि वो अपने नाटक से एक रेवेन्यू जेनरेट कर सके. जैसे मेरे साथ अक्सर क्या होता है कि मेरे माँ बाप रेडी नहीं थे जब मैंने इस फील्ड में एंटर किया, तो उनसे मुझे बहुत स्ट्रगल करना पड़ा. उनका सबसे पहला सवाल यही होता था कि तुम कमा कितना रही हो, इसमें कुछ भी नहीं कमा रही हो. तो उनको बहुत मुश्किल से समझाना पड़ा कि ये मेरा पैशन है और मैं कुछ करना चाहती हूँ. जैसे आपने कहा कि आप कुछ कहना चाहते हैं, कुछ देख रहे हैं अपनी सोसाइटी में, यू वांट टू स्पीक फॉर दैट. तो ऐसे कर करके मैं अभी इस स्टेज तक पहुँची हूँ कि कुछ साल नाटक करने के बाद फिर एक स्कूल में आकर अपनी पढ़ाई को आगे बढ़ा रही हूँ. बट अभी भी ये सवाल दिमाग में रहता है. और जैसे कि आपने बताया कि आपने शादी के बाद आपने अपना ग्रेजुएशन किया, उसके बाद फिर गवर्नमेंट जॉब और वो भी छोड़ दी और फिर अपनी मर्जी का नाटक किया, तो इन सब में वो जो एक फाइनेंशियल क्राइसिस आई एम श्योर रहा भी होगा आपकी लाइफ में थोड़ा बहुत, उसको कैसे आपने कैसे उससे आपने जूझा और कैसे आप बाहर निकले और किस तरह से रेवेन्यू जनरेट भी किया? ये सवाल अभी तक मतलब मैं इतने सालों में नहीं समझ पाई हूँ और मुझे समझ में नहीं आ रहा कि किस तरह से स्ट्रगल को ओवरकम किया जाए. तो इसके बारे में कुछ. You come and stay with me. What a beautiful girl, यार. ये आएगा, ठीक है, इतना important है, लेकिन again हम खुद के विचार, मेरे माँ बाप ने नहीं कहा था कि इस लड़की से शादी करो. मेरे इनफैक्ट माई फादर वॉज टेलिंग माई वाइफ कि यह पागल आदमी है, ये इसने कुछ फंसाया तो नहीं आपको? फादर वॉज गुड. लेकिन एक पागलपन और एक कन्विक्शन जो होता है ना, वो होने की जरूरत है, नंबर एक. नंबर दो, स्ट्रगल तो मैंने भी बहुत किया. पैसे मिलते ही नहीं, आज भी पैसे शायद नहीं मिलते, लेकिन पैसे आता है, पैसे आएंगे. किसी ने बताया था यार, मनी विल फॉलो यू, डोंट फॉलो मनी. तो मुझे क्या है, मेरी आदत है कि किसी का सेंटेंस अच्छा लग गया है ना, तो मेरे भी दिमाग में जाता है. जैसे कि कल मैं हिंदू में एक आशीष खोकर का एक आर्टिकल पढ़ रहा था, बहुत अच्छा उन्होंने शब्दों के साथ खेला है. लोग नॉर्मली कहते हैं ना, रियाज का वक्त क्या है? रियाज का वक्त 24 घंटा है, ऐसे थोड़ी है. सोते वक्त भी रियाज है यार. साल लगाएंगे आपको ऐसा लगता है कि जो लता मंगेशकर जी है वो अपने जब नहाती होंगी वो साह नहीं लगाती होंगी? वो गंदा नहीं लगेगा यार? ऐसा हो गया है. एक मैंने स्टोरी पढ़ी है,
मेरे पास स्टोरी आज बहुत है. मल्लिकार्जुन मंसूर थे, उनके घर में कोई इंटरव्यू लेने के लिए ऐसी लड़की गई, वो अपनी बाथरूम साफ कर रहे थे, वो खड़ी रही. तो बोले नहीं नहीं आपका समय होगा पूछिए सवाल. तो ना गुरु जी ये तमूरा नहीं नहीं तमूरा क्या है के लिए पूछिए. पहला सवाल ये आप रियाज कब करते हो. रियाज अभी भी चालू है यार. उनके आँख बिल्कुल बड़ी हो गई. रियाज कैसे चालू है ना देखिए मैं उसको साफ कर रहा हूँ ना. धारन धर कन बार रे धन दूर धर पान येन देर न रे दूर सर. नाटक करना और सब्जी करना बिल्कुल अलग नहीं है. खेती करना नाटक करना बिल्कुल अलग नहीं है. ये हमको सिखाया गया है. ये डीमिस्टिफिकेशन जो है डिस्ट्रक्चर है ना वो हमारी पीढ़ी ने बहुत अच्छा किया है. इसलिए आपको पता नहीं है ये कौन है और मैं कौन हूँ. तेंदुलकर साहब आते तो एक इसके साथ जैसे कि जसराज जी के साथ हाय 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 करने वाले लोग. वी आर नॉट इंटरेस्टेड इन गुरु और चेला. और थैंक गॉड कि नाटक में मैं तेंदुलकर साहब को या जसराज साहब को नहीं गाली दे रहा हूँ. लेकिन डीमिस्टिफिकेशन डीकंस्ट्रक्शन हमने बिल्कुल किया है. जो मैं दुबे जी की जो बात कर रहा था उस तरह का हम नाटक नहीं कर सकते. काल बदल गया है. गालियां देके हम नहीं कर सकते. इसका मतलब मैं दुबे जी को क्रिटिसाइज नहीं कर रहा हूं. वो मैं कर नहीं सकता. हमारी अपनी एक खोज होनी चाहिए. आपको मिल जाएगा. आप चलते रहिए. एक गाड़ी लगाओ चाय की और कन्विक्शन से के साथ लगाइए. 10 साल के बाद आपका बिल्कुल फ्लैट हो जाएगा. लेकिन कन्विक्शन के साथ लोग देखने आने चाहिए. और मैं कुछ भी कर सकता हूं ये कहने के मेरा मतलब है. और इसमें कोई मुझे शर्मिंदी वाली बात नहीं है. पैसे कल चाहिए तो मैं रिक्शा भी चलूंगा कल. और मुझे सब कुछ आता है. आता ही है. और लोगों को सेवा चाहिए. मैं अच्छा पढ़ सकता हूं. आपके घर में इतने लोग हैं कि मराठी नहीं पढ़ सकते. आप आते हैं क्या? आप कितने अच्छे बोलते हैं. जरा घर के लोगों को बच्चे आजकल पेरेंट्स लेके आते हैं बच्चों को लेके. इनको मराठी सिखाओ. देन आई आस्क हिम ओके लेकिन पैसा लगेगा. पैसे की बात छोड़िए आप. पैसा मिल जाएगा. लेकिन आपका कन्विक्शन होना चाहिए. कुछ आना चाहिए. सोसाइटी के लिए नहीं है ये. खुद के इम्प्रूवमेंट के लिए. मैं इस अगेन डोंट टेक इट कि मैं सोसाइटी के लिए नाटक कर रहा हूँ. मैं कौन हूँ. मेरे पास क्या है. ना तो मैं पंडित हूँ ना विद्वान हूँ यार. एक छोटा सा आदमी हूँ. अपने अपनी खोज में चला हूँ. जो मुझे ज़िंदगी देख रही है वो इट्स अ ट्रैवलर. शी यूज द वर्ड एट द एब्सोल्युटली परफेक्ट. सो आपको भी मिल जाएगा. डोंट वरी अबाउट दैट एंड डोंट फील. मैं हर एक एक्टर को कहता हूँ कि अपनी आवाज़ अच्छी है. कहीं है आपकी आवाज़ अच्छी है. आप अच्छे दिख रहे हैं. क्योंकि आपको सिखाया गया है कि सिर्फ अमिताभ बच्चन का और डॉक्टर लागू जी का आवाज अच्छा है. ऐसा नहीं है. यूज योर वॉइस. आपका खुद का सुर ढूंढ लीजिए. प्रथम सुर साधे. आपने सुना है ना किशोर यामोनकर जी का. तो प्रथम सुर साधे. आपका सुर खोजिए. आपको किस में अच्छा लगता है. मैं कोई भी उपकार समाज के ऊपर नहीं कर रहा हूं. मेरी वो पात्रता भी नहीं है. लेकिन भीमसेन जोशी जी को गाने गाने में बहुत अच्छा लगता था. अब भी सुनिए उनका गाना. वो पैसे देखते नहीं थे कितना आया. आएगा. गाना गाओ पैसा आएगा. लोग अच्छे हैं. ट्रस्ट इन सोसाइटी आया. ग्रेट ट्रस्ट इन सोसाइटी. इट्स ए ब्यूटीफुल सोसाइटी. अग्नि परीक्षा पानी परीक्षा वो लेते हैं लेकिन अंत में कोई ना कोई तो आता है. इतने साल से मैं रामू जी को कह रहा हूं कि यार नाटक दे दो. अब भी पत्थर फूट गया है. नाटक भेज दिया है. कब तक नहीं छोड़ेंगे. कहां डायरेक्टर सरे गए हैं भैया. चाय वाय पिलाओ यार. जैसे कि आपने कहा कि आप बचपन से ही क्रिकेट का में शौक रखते थे और काफ़ी रुचि थी. आपके आपने काफ़ी सारे नाटक भी देखे और उसी दौरान आपको पता चला कि जो स्कूल की शिक्षा है उसके अंदर आपका इंटरेस्ट नहीं था और वो इतना इंटरेस्ट आपको पढ़ा भी नहीं पाए. तो आपने बीच में स्कूली शिक्षा छोड़ दी अपनी और फिर आपकी अपने थिएटर की तरफ चलते गए. और जब शादी हुई जब आपके
बच्ची हुई, उसके बाद आपने बीए किया और जो भी आगे की पढ़ाई की, तो वो प्रेशर कहाँ से आया? वो सोसाइटी का प्रेशर था या फिर आपकी खुद की जिज्ञासा थी कि नहीं अब मुझे ये करना ही है और इसके बिना मेरा आगे का कुछ चलेगा नहीं या फिर समथिंग लाइक दैट? क्योंकि मैंने भी ट्वेल्थ के बाद हाथ खड़े कर दिए पढ़ाई से और मुझे भी कोई लेना देना नहीं पढ़ाई से, नहीं मैं इत्तफाक रखता हूँ उस चीज़ से। तो मैं ये सोच रहा हूँ कि क्या मुझे भी कभी ऐसा कुछ झेलना पड़ेगा सोसाइटी से कि मुझे अपनी आगे की पढ़ाई कंटिन्यू रखनी पड़े, ऐसे शादी के बाद मेरी जब बच्ची हो जाए उसके बाद मुझे कुछ ऐसा करना पड़ेगा। मेरी जिंदगी मेरी है, आपकी जिंदगी आपकी है, एक तो पहली चीज़ है डोंट फॉलो मी, क्योंकि आई डोंट वॉन्ट टू बी ए नसीरुद्दीन शाह और आई डोंट वॉन्ट टू बी ए, क्योंकि नसीरुद्दीन शाह अलग है, डॉक्टर लागू अलग है, हर एक व्यक्ति अलग है। तो आपकी ज़िंदगी आपकी है, नंबर एक। नंबर दो, मेरे पास ये कोई ऐसा नहीं है कि दिस इज़ द वे यू कैन, यू हैव सो मेनी वेज टू अप्रोच लाइफ। द पॉइंट इज अगेन योर कन्विक्शन, योर पॉइंट, आर यू ट्रू टू योर लाइफ? गलतियाँ हो जाएंगी, वो आप देखना चाहते हैं, क्या करना चाहते हैं? मैं कुछ करना चाहता था, सवालों से जूझता था, इसका अर्थ ये है कि लोग प्रेशर्स भी देते हैं यार, इसमें क्या है, लोग कहेंगे, और वैसे भी लोग नहीं कहते। एक दिन मैं मेरे बीवी के साथ कहीं सिंहगढ़ पे गया था, आते वक्त उनको एक उनका दोस्त मिला, वो बोले ये अतुल जी है, अच्छा इनसे शादी करें, क्या करते हैं? तो मेरे बीवी ने कहा ये इंजीनियर है और निकल गए वहाँ के, वहाँ मैं रुक गया। मैंने बोला कि मैं तो राइटर हूँ यार, थिएटर पर्सन हूँ, आपने ये क्यों कहा? ये 30 साल पहली वाली बात कर रहा हूँ, वो मेरा अपमान हो गया। मैं बोला कि यार आपको इस सोसाइटी में डॉक्टर होना या इंजीनियर होना ये बहुत महत्वपूर्ण लगता है, मैं आपको डॉक्टर होके दिखाऊंगा। वहाँ से घूम गया, नहीं गया सिंहगढ़, तुरंत डिप्लोमा इन जर्नलिज्म, आई गॉट डिस्टिंक्शन, तुरंत वन स्ट्रोक वरंगल डिस्टिंक्शन, तुरंत पुणा डिस्टिंक्शन, एमए एमफिल। Then I said, no, it is not my, मैंने बोला कि मैं PhD भी हो सकता हूँ रोहिणी, लेकिन there are दो तरह का है, बंटी और बबली का डायलॉग मुझे अच्छा लगता है। दुनिया में दो तरह के लोग होते हैं, चाय पीने वाले और चाय पिलाने वाले, चॉइस इज योर्स। और एक एक दिन मुझे ये भी कहावत मालूम है कि लोकमान्य तिलक थे, वो घर में बैठे हुए कुछ काम कर रहे थे, एक जन एक एक आदमी आया और बोले कि आपके यहाँ जो नचिम केलकर है, खाडिलकर जी है, वो नाटक लिखते हैं, आपने क्यों नहीं नाटक लिखा? उन्होंने देखा तिलक ने और बोला देखिए कुछ लोग नाटक लिखते हैं, कुछ लोग नाटक के विषय होते हैं, मैं विषय हूँ। ये कहानियाँ बहुत इम्पॉर्टेंट है, आपको यदि मालूम हो तो उससे बेहतर आपको समझ में आएगा, और किसी पीछे मत पड़िए। यूजिंग मल्टी मीडिया एंड लाइक दैट, थिएटर करना है ना आपको, मल्टी मीडिया की क्या जरूरत है? इफ इट इज इम्पॉर्टेंट, इट इज अ पार्ट ऑफ योर स्टेटमेंट, यूज इट। आई एम नॉट अगेंस्ट यूजिंग नाइफ, बट नाइफ फॉर कटिंग द सब्जी और दूसरे को मारने के लिए, द चॉइस इज योर्स। दृष्टिकोण बहुत जरूरी है, पढ़ना बहुत जरूरी है। एक्टर्स पढ़ते नहीं है, देखते नहीं है, सुनते भी नहीं है, कुछ करते भी नहीं है, और एक दिन जिंदगी में उनको मशहूर होना है, इतना ही होना है। मशहूर नहीं होंगे शायद, फेल्योर इज माई राइट, दैट इज वॉट वाई आई एम सेइंग दैट आई एम एक्सपेरिमेंटल, टू एक्सपेरिमेंट ऑन योर लाइफ। एक्सपेरिमेंटल नाटक करने का भी एक बहुत ही एक मिस कॉन्सेप्शन है कि जिंदगी में आपने 30 साल से एक्सपेरिमेंटल किया, इसके बाद आप कमर्शियल नाटक, मरते दम तक एक्सपेरिमेंटल। रदो करवे साहब की जो पत्नी के मृत्यु पश्चात उन्होंने खुद गाड़ी बुला के वो और उनकी पत्नी को लेके, बॉडी को लेके उन्होंने रास्ते में, यहाँ पे गिरगांव में घटी हुई घटना है, वहाँ पे किसी कोई मिल गया तो बोले कि ये क्या है, तो बोले मालती भाई आज सुबह गई, लोगों को क्यों बुलाऊं यार, लोगों के समय बहुत इंपॉर्टेंट है। सो दिस इज द रैशनलिज्म, वे वेरी एक्सपेरिमेंट, ही वॉज एक्सपेरिमेंटिंग ऑन हिज लाइफ, नॉट ऑन दी ओनली इन द प्ले। तो जो मैं बात सुर की कह रहा हूँ कि सिर्फ यहाँ पे आएंगे तो आप थिएटर के बारे में सोचेंगे, यहाँ के जाने के बाद क्या करेंगे? सो जाओ तो भी थिएटर का चिंतन करिए, थिएटर इज नॉट अ टेकन फॉर ग्रांटेड थिंग।
एंड टू बी अ डॉक्टर और इंजीनियर होना भी टेकन फॉर ग्रांटेड नहीं है आजकल. लोग पत्थर तो उठाएंगे ही. एवरीथिंग इज सिंपल एंड एवरीथिंग इज नॉट सिंपल. इट इज योर चॉइस. सॉरी मैं भी थक गया. दाभोलकर जी के डेथ से पहले आपने कहा कि उनके कौन दाभोलकर जी के डेथ के 15 दिन पहले आप दोनों एक नए किसी चीज पर काम करना आपने शुरू कर दिया था और उसके बाद वो उनकी डेथ हो गई. मेरे को जानना था कि वो जो आप जिस चीज़ पर काम कर रहे थे वो आखिर में बना और अगर बना तो किस तरीके से सामने आया. या डॉक्टर दाभोलकर वॉज विथ मी एंड आस्किंग फॉर मी टू डू अ डॉक्यूमेंट्री ऑन हिज वर्क अबाउट हिज ऑर्गेनाइजेशन. क्योंकि 25 साल उनके अनीस को हो गए थे तो उनके बारे में मैं फिल्म करूँगा ये उनकी इच्छा थी. लेकिन हो नहीं पाए. एनी वे do a formal thank you. Yeah, but before that, thank you everybody. Yes, thank you so much. Thank it was you. A nice to talk with you. Shayad mere jawab zyada bade lambe the. Sorry. Next time chota karunga. Nahi. Thank you. Thank you so much, sir. Thank you all.